न च भारकारी व्यये कृते वर्धत एव नित्यं विद्याधनं सर्वधन प्रधानम्। It cannot be stolen by thieves, nor it cannot be taken away by kings. It cannot be divided among brothers. It does not have a weight. If spent regularly, it always keeps growing. The wealth of knowledge is the most superior wealth of all. Namaskar. Namaskar. Good afternoon and a very warm welcome to one and all present here. It's indeed a great honor to welcome this lovely audience that has gathered here today. May Goddess Saraswati, who is as fair as the moon and whose pure white garland is like frosty dewdrops, who's decked in brilliant white apparel, on whose lovely arms rest the veena, and who's encircled and respected by gods, protect us. May all people live in peace with all forms of nature and life, and may the truth triumph. May the daybreak of self-realization sweep away the darkness of ignorance. Let us fold our hands in front of the light that gives prosperity, good fortune, and good health. Now, we would like to request all our dignitaries to come upon stage for lamp lighting and begin the proceedings of this auspicious event with the blessings of Maa Sharde. हौसले बुलंद कर रास्ते पे चल दे, तुझे तेरा मुकाम खुद मिल जाएगा। बढ़कर अकेला तू पहल कर, देखकर तुझे काफिला खुद बन जाएगा। एवरी स्टेप ऑफ द वे आवर इंस्टीट्यूट हैज़ ऑलवेज सपोर्टेड एंड डिलीवर्ड द बेस्ट, कीपिंग इन माइंड द मिशन ऑफ आवर एस्टीम्ड इंस्टीट्यूट विच इज़ टू डिलीवर वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल एजुकेशन विद अ स्पेशल फोकस ऑन वुमेन्स एजुकेशन एंड इंडियाज कल्चरल हेरिटेज। We would request our technical team to play our Kulgeet. Thank you.
Our Honorable Chairman Sir Sri Rajendra Prasad Ji Modi has always been passionate about educating women, as he strongly believes that they possess unlimited potential and with right education and encouragement they can move mountains. He believes that knowledge is the beginning of spirituality
And if we can inculcate rich Indian values, culture, and age-old tradition infused in science, a flawless character can be developed. With this vision, the cornerstone of Modi University of Science and Technology was laid in the year 1998 by Sri Rajendra Prasad Ji Modi. Modi University is the leading and foremost educational hub for women in the country, with more than 10,000 women graduating from various schools since its inception. The mission of the university is to create a supportive ambience in which new ideas and innovation flourish, and from which the leaders and innovators of tomorrow emerge. Nelson Mandela once said, "Freedom is not merely casting off one's chain, but true freedom is to live in a way that respects and enhances the freedom of others." India's fight for independence from the British had several aspects. It was a political and revolutionary war, but also it was a struggle to develop our own intellectual and scientific movement. In the 19th century, the struggle saw resurgence of India's scientific momentum and the emergence of a new scientific community, which not only fought the British discriminatory attitude, but also established an indigenous movement by Indians to reassert and carve their own unique identity. Today, we recall the contribution of Indian scientists from the pre-independence era, who, along with other freedom fighters, helped India gain independence, and urged the current generation of scientists to lay the ground for India to become a Vishwa Guru in the next 25 years, when we'll celebrate 100 years of our independence. Now, I would like to invite Professor Dr. P.K. Dashora Sir, President Modi University, who is a sculptor of human character and a seasoned scholar, for his welcome address. नमस्कार। हमारे माननीय कुलाधिपति श्रीमान आर के मोदी साहब, जो स्वयं एक उद्योगपति हैं, एक व्यवसायी हैं, समाज सेवी हैं, राजनीतिक क्षेत्र में अपना मौलिक चिंतन रखने वाले हैं, और इन सब से बढ़कर शिक्षा के क्षेत्र में अभिनव प्रयोग करते हुए अपने देश की महत्वपूर्ण महिला विश्वविद्यालयों में से एक मोदी विश्वविद्यालय की स्थापना कर अहर्निश दिन रात उसके विकास के बारे में चिंतन करते हुए उसके विकास का सपना सजोए हुए हैं, उनके आशीर्वाद के साथ मैं स्वागत करता हूं हमारे आज के मुख्य वक्ता श्रीमान सहस्त्रबुद्धे साहब। सहस्त्रबुद्धे साहब के बारे में मैं इतना ही कहूंगा कि श्रीमान जयंत जी सहस्त्रबुद्धे वे स्वयं एक अभियांत्रिकी के स्नातक हैं, और अभियांत्रिकी के स्नातक होने के साथ साथ बहुत अच्छे वक्ता हैं, अध्येता हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, और विज्ञान तथा उनसे संबंधित विषयों पर बहुत ही गहरी और पैनी पकड़ रखते हैं। भारतीय विज्ञान शास्त्र, भारतीय विज्ञान परंपरा और भारतीय वैज्ञानिकों के कौशल, इसके बारे में आपका जो अध्ययन तथा शोध है वह तथ्य आधारित है, वह प्रामाणिक है, वह हम सभी को आलोकित कर देने वाली है। और वे वर्तमान में विज्ञान भारती नामक एक राष्ट्रीय विज्ञान के संबंध में जुड़े हुए महत्वपूर्ण संगठन के अखिल भारतीय संगठन मंत्री के रूप में कार्य भी कर रहे हैं। पूरे देश में कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, और इधर
राजस्थान से लेकर आसाम गुवाहाटी तक विज्ञान, विज्ञान के अध्येता, विज्ञान में रुचि रखने वाले, भारतीय ज्ञान विज्ञान की परंपरा को जानने की इच्छुक वे सभी आपका पाथेय प्राप्त करने के लिए हमेशा प्रतीक्षारत रहते हैं। यह हमारा सौभाग्य है कि हम आज मोदी विश्वविद्यालय में आपका सानिध्य प्राप्त कर रहे हैं और मुझे विश्वास है कि हम सभी आपके पाथेय से लाभान्वित होंगे। आपको आज यहाँ दिल्ली से आने में निश्चित रूप से कुछ कष्ट तो हुआ ही है और पुनः इस कार्यक्रम के पश्चात आपको दिल्ली जा कर के अपना अगला कार्यक्रम गुजरात में लेना है कल, तो आप देख सकते हैं कि आपकी व्यस्तता कितनी है। और इतना व्यस्त होने के बाद भी ये हमारा सौभाग्य है कि आप यहाँ पर अपने द्वारा, उनके द्वारा तय किए गए समय पर हम सबका मार्गदर्शन लेने के लिए उपस्थित हैं। इसी के साथ ही आज हमें जिनका सानिध्य प्राप्त होने वाला है वे अपने देश के शीर्ष वैज्ञानिकों में से एक हैं, मार्ग में हैं, और चूंकि अपनी परंपरा भी है कि समय पर कार्यक्रम प्रारंभ किया जाए और माननीय जयंत जी को भी समय पर यहाँ से निकलना है जिससे कि समय पर वे अपने गंतव्य पर पहुँच सकें। इस दृष्टि को ध्यान में रखते हुए अपन ने कार्यक्रम प्रारंभ कर दिया है। हमारे दूसरे अतिथि श्रीमान पीसी पंचारिया साहब शीघ्र ही हमें ज्वाइन करेंगे। पंचारिया साहब के बारे में मैं इतना ही बताऊंगा कि एक बहुत बड़े वैज्ञानिक हैं और आप फूड साइंस टेक्नोलॉजी के तो एक्सपर्ट हैं ही, साथ ही डाटा साइंस के भी विशेषज्ञ हैं। आप सीरी पिलानी के डायरेक्टर हैं और आपका हमें पाथेय मिलेगा, मार्गदर्शन मिलेगा। इन्हीं के साथ एक और शख्सियत विज्ञान भारती से जुड़ी हुई, वो भी मार्ग में हैं। वह हैं श्रीमान मेघेंद्र जी, श्रीमान मेघेंद्र जी शर्मा। उनके बारे में राजस्थान में तो लगभग हर शिक्षा के मंदिर में लोग उन्हें जानते हैं क्योंकि वो विज्ञान भारती के माध्यम से वैज्ञानिक सोच को, वैज्ञानिक चिंतन को, वैज्ञानिक परंपराओं को लोकप्रिय बनाने में अपनी सक्रिय भूमिका निभाते आ रहे हैं। मित्रों, आज का विषय बड़ा ही महत्वपूर्ण है, आज़ादी का आंदोलन और विज्ञान। व्यक्तिगत रूप से मैं ये मानता हूँ, जानता हूँ कि 15 अगस्त 1947 की स्वर्णिम प्रभात में भारत ने आज़ादी हासिल की, पर वो आज़ादी कौन सी थी? वो एक राजनीतिक आज़ादी थी। अंग्रेजों के चुंगल से हम निकल करके बाहर आए, पर जहाँ तक विज्ञान का संबंध है तो वैज्ञानिक आज़ादी और वैज्ञानिक आज़ादी के साथ हमारी उपलब्धियाँ, क्या हम वैज्ञानिक रूप से अब और आज भी आज़ाद हो गए हैं, यानी हमारा स्वराज आ गया है विज्ञान के क्षेत्र में, हम स्वतंत्र हो गए हैं? स्वराज और स्वतंत्र का अंतर क्या है, यह भी हमें जानना चाहिए। और जब देखें कि हम जब राजनीतिक आज़ादी भारत ने हासिल की तब हमारी स्थिति क्या थी। भारत में अंग्रेज आए उसके बारे में विस्तार से तो माननीय जैन जी बतलाएंगे ही, पर 1757 में प्लासी के युद्ध के पश्चात अंग्रेजों का यहाँ आना हुआ। 1760 में औद्योगिक क्रांति हुई। 1767 में सर्वे ऑफ इंडिया का एक उपक्रम चला और 1835 में मैकाले ने अपनी एक रिपोर्ट दी। उस रिपोर्ट के अंदर उसने स्पष्ट रूप से अनुशंसा की कि हमें एक ऐसी शिक्षा नीति तैयार करनी है जिसमें कि व्यक्ति शरीर से तो काले होंगे पर अपनी आदतों से, अपने व्यवहार से, अपने सोच से वे अंग्रेज होंगे। और ऐसी स्थिति में मैकाले की शिक्षा पद्धति भारत में लागू हुई और उस मैकाले की शिक्षा पद्धति के लागू होने के
साथ साथ हमारी जो परंपरागत शैक्षिक व्यवस्था थी, विज्ञान का सोच था, उस पर आघात लगने प्रारंभ हुए। और वे आघात लगने इसलिए भी प्रारंभ हुए कि अंग्रेजों ने तात्कालीन वैज्ञानिक प्रगति को काम में लिया, अपनी दृष्टि से, अपने सोच से शिक्षा व्यवस्था को संचालित करने का, जिससे कि हमें बहुत अवरोध आए। उनको अवरोध को समाप्त करने के लिए हमारे पास वैज्ञानिकों की एक लंबी श्रृंखला आई। उसमें सीवी रमन साहब आए, जगदीश चंद्र बसु साहब आए, पीसी रे साहब आए, और अनेक वैज्ञानिक ऐसे आए जिन्होंने कि भारतीयता, भारतीय दर्शन, भारतीय चिंतन, भारतीय वैज्ञानिक सोच और भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान को आगे बढ़ाया। पर मित्रों, जब भारत आज़ाद हुआ, उस वक्त की स्थिति का जब हम थोड़ा सा अंदाज करें, तो हम राजनीतिक दृष्टि से आज़ाद हुए, हमारे पास अपना संविधान बना, दुनिया का सबसे बड़ा संविधान बना, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत स्थापित हुआ, किंतु पीएल 480 के गेहूं पर हमें निर्भर रहना पड़ा। चीन के साथ हमारा 62 में युद्ध हुआ, उसमें हमारे पास आयुध नहीं थे, शस्त्रार्थों की कमी के कारण से हमारा एक बहुत बड़ा भूभाग चीन के कब्जे में चला गया। और आज हम जब आज़ादी का स्वर्ण जयंती समारोह मना रहे हैं, स्वतंत्रता का स्वर्ण जयंती समारोह मना रहे हैं, तब थोड़ा पीछे हटकर के, पीछे मुड़ कर के देखें तो हमारी वैज्ञानिक उपलब्धियां बहुत अच्छी रही हैं। हम इस बात पर प्रसन्न हो सकते हैं कि हमने मंगल मिशन किया है, हम इस बात पर प्रसन्न हो सकते हैं कि इसरो ने हमारे सैटेलाइट छोड़े, वो 113 सैटेलाइट एक साथ छोड़ने के रिकॉर्ड बनाया। हम इस बात पर प्रसन्न हो सकते हैं कि जब भारत ने परमाणु विस्फोट किया तो अमेरिका ने सैंक्शंस लगाई और सुपर कंप्यूटर देने के लिए मना किया तो हमारे ही एक वैज्ञानिक विजय भाटकर ने परम कंप्यूटर बनाया। हम इस बात पर संतोष व्यक्त कर सकते हैं कि अभी जो महामारी आई उसमें भारत ने कोविड का टीका बनाया। हमें इस बात पर प्रसन्नता है कि हम दुनिया के अंदर सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर नंबर एक में आते हैं। दुनिया में सबसे बड़ा रेल का जाल भारत के अंदर है। हम विभिन्न विषयों में देखें तो गणित और सांख्यिकी में सीआर राव जैसे अद्वितीय विद्वान हैं, रामानुजम जैसे विद्वान हमारे यहाँ हुए, पीवी सुखात्मा हमारे यहाँ हुए, और कृषि जिसके अंदर पीएल 480 का गेहूं लाकर के हमें अपने देशवासियों का पेट भरना पड़ा था, स्वामीनाथन जैसे वैज्ञानिक हमारे साथ आए, उन्होंने ग्रीन रिवॉल्यूशन की बात की, उन्होंने ऑपरेशन फ्लड की बात की, वर्गीस कुरियन ने ऑपरेशन फ्लड की बात की, ब्लू और येलो रिवॉल्यूशन हमारे यहाँ पर आए, और रिवॉल्यूशन एग्रीकल्चर के अंदर जो रिवॉल्यूशन की बात आई तो एवर ग्रीन रिवॉल्यूशन और स्पेक्ट्रम ऑफ रिवॉल्यूशन की बात हमारे यहाँ की गई। इन सबको देख के हम कहें कि हम विज्ञान की दृष्टि से हमें संतोष है, हम आगे बढ़ रहे हैं। पर क्या हम जिस प्रकार से हमने राजनैतिक आज़ादी प्राप्त कर अपनी संप्रभुता बनाए रखी, उसको अभी तक बनाए हुए हैं, विज्ञान के क्षेत्र के अंदर क्या हम अभी शीर्ष स्थान पर पहुंच पाए हैं? क्या हमारी डिपेंडेंसी दूसरों पर है, नहीं है? हमारे पास क्या रास्ते हैं? और क्या हम, जैसा कि अभी हमारी विद्यार्थी संयोजिका ने बताया, कार्यक्रम का संचालन करने वाली ने बताया कि 2025 तक, 2030 तक, 2035 तक हमारे अलग अलग लक्ष्य हैं, उस लक्ष्य में विज्ञान के क्षेत्र में हम किस ऊंचाई को पहुंचेंगे, हमारी कल्पनाएं क्या हैं, हम उन कल्पनाओं को किस तरह से सृष्टि में साकार कर सकते हैं, इन सब के बारे में हमें माननीय जयंत जी बतलाएंगे। और मैं जयंत जी के बारे में इतना कहना चाहूँगा कि बहुत ही प्रामाणिक जानकारी देने वाले, गिने चुने विज्ञान के विषय पर वक्तव्य देने वाले, व्याख्यान देने वाले वक्ताओं में से आप भारत के अंदर एक हैं। और मैं ये इस विश्वास के साथ इसलिए कहता हूँ कि जब मैं कोटा विश्वविद्यालय में कार्यरत था, आपके दो कार्यक्रम वहाँ हुए थे, और वो कार्यक्रम वहाँ का स्टाफ और स्टूडेंट्स आज भी याद करते हैं। मैंने जिन दो
अतिथियों का और परिचय करवाया, वे आ गए हैं। मैं उनका भी स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, तथा अब मैं इस छोटी सी भूमिका के उपरांत मैं नहीं चाहता कि मैं वक्ताओं और आपके बीच में अधिक रहूं। मैं चाहूँगा कि हम उनका अधिक से अधिक सुने उनको और अधिक से अधिक गुने। आपने सुना, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर, दैट वॉज इंडीड एनलाइटनिंग। वी आर सो ऑनर्ड एंड प्रिविलेज्ड टू हैव यू अमंगस्ट अस। ये हुनर, ये सादगी, ये अपनेपन की मूरत नहीं देखी। किरदार तो बहुत देखे हैं जमाने में, मगर आप जैसी शख्सियत नहीं देखी। मैं अकेला ही चला था जानने मंजिल, लोग साथ आते गए और कारवा बनता गया। कुछ ऐसे ही हौसले के साथ श्री जयंत सहस्रबुद्धे सर ने अपना जीवन लोगों की भलाई के लिए समर्पित कर दिया। इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में स्नातक की शिक्षा प्राप्त करने के पश्चात तकरीबन 30 साल से आप विज्ञान के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। वर्तमान में आप विज्ञान भारती के राष्ट्रीय संगठन सचिव के पद पर सुशोभित हैं, जो देश में स्वदेशी विज्ञान को बढ़ावा देती है और जिसे स्वदेशी विज्ञान आंदोलन के तौर पर भी जाना जाता है। इस संस्था का एकमात्र उद्देश्य है विज्ञान की सहायता से हमारे देश को आत्मनिर्भर, मजबूत और खुशहाल बनाना। आपने सामाजिक कल्याण हेतु व्यापक रूप से कार्य किए हैं एवं कई राष्ट्रीय प्रबुद्ध मंडलों के सक्रिय सदस्य भी रहे हैं। मैं आपको आदर और श्रद्धा के साथ मंच पर आमंत्रित करती हूं। इस विश्वविद्यालय के सम्माननीय कुलाधिपति श्रीमान मोदी जी, इस विश्वविद्यालय के आदरणीय कुलपति डॉक्टर दशोरा जी, यहाँ के निदेशक डॉक्टर माथुर जी, यहाँ पर उपस्थित इस विश्वविद्यालय के आदरणीय गुरुजन और सभी बहनों, आप सभी को मेरा सादर नमस्कार। हम सब जानते हैं कि अपने देश में और जहां जहां पर अपने देश के लोग, भारतवासी दुनिया में फैले हैं, वहां पर स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं। अपना देश स्वतंत्र होकर 74 वर्ष की यात्रा हमने पूरी करके 75वें वर्ष में प्रवेश किया। हम ये भी जानते हैं कि अपने देश में बहुत शतकों तक विदेशी आक्रमकों का राज रहा, उसके चलते हम परतंत्र बने। इस परतंत्रता के विरोध में लंबी लड़ाई, संघर्ष, संग्राम अपने पुरखों ने लड़ा और उसका परिणाम होकर हम 1947 में स्वतंत्र हुए। हम सभी भाग्यशाली है क्योंकि हम सभी अब स्वतंत्र भारत में जी रहे हैं। लेकिन ये स्वतंत्रता कई लोगों के बलिदान के कारण, त्याग और तपस्या के कारण हमें प्राप्त हुई है। तो हम सभी का ये कर्तव्य बनता है कि उनका स्मरण करें, उनके प्रति सदैव कृतज्ञता अपनी बनी रहे। लेकिन मुझे और एक बात लगती है कि ये सारे जो स्वतंत्रता योद्धा थे, सेनानी थे, जिन्होंने आत्मसमर्पण किया, प्राणों की आहुति दी, परिश्रम किए, वो केवल संघर्ष करने वाले योद्धा नहीं थे, तो उनके मन में स्वतंत्र भारत का एक सुंदर चित्र था और उनके मन में ये विश्वास था कि हम शायद स्वतंत्र भारत नहीं देख पाएंगे, लेकिन अपनी जो अगली पीढ़ी है वो उस सुंदर चित्र को निश्चित पूरा करेगी।
तो यह सपना लेकर वो इस पूरे इहलोक को छोड़कर चले गए। वो दायित्व हम सभी का है कि उनके मन में जो सुंदर चित्र था उसको पूर्ण करना। उनके मन में सुंदर भारत का चित्र क्या था उसको समझना बड़ा आवश्यक है। जितना हम बहुत गंभीरता से उनके किए हुए बलिदानों को सुनते हैं समझते हैं, हम जानते हैं कि वो सब जो लड़ाई कर रहे थे, संघर्ष कर रहे थे, किस निमित्त अपने प्राणों को भी न्योछावर करने में डर नहीं रहे थे। उनके मन में एक ही चित्र था, अपना देश स्वतंत्र हो। इस देश को केवल वो आजाद देश देखना नहीं चाहते थे। आपके मन में प्रश्न आया होगा कि इन दोनों में अंतर क्या है। आजाद का अर्थ है मुक्त। इस देश को केवल विदेशी आक्रमकों से मुक्त करना इतनी ही उनकी कल्पना नहीं थी, वो इसको स्वतंत्र करना चाहते थे। इसका अर्थ क्या है? तो अपने देश पर जिन आक्रमकों ने यहां पर सब प्रकार के अत्याचार किए, यहां के लोगों को यानी हमारे पुरखों को गुलाम बनाने का प्रयास किया, या विश्व में इस प्रकार के आक्रमण किसी एक देश ने दूसरे देश पर किए हैं उस देश को गुलाम बनाने के लिए, तो उनका एक उद्देश्य ये होता था कि जिन पर हम आक्रमण कर रहे उनकी विशेषताओं को मिटाना। यहां पर बैठे हुए हम सभी एक व्यक्ति इस नाते अपनी अपनी विशेषता रखते हैं। किसी का सुंदर आवाज है तो संगीत उसकी विशेषता रहती है, किसी के हाथ में कला है तो चित्रकला उसकी विशेषता रहती है, और उन विशेषताओं के कारण उस व्यक्ति को लोग जानते हैं, और उस विशेषता के कारण उस व्यक्ति को स्वयं के बारे में एक अभिमान होता है, अहंकार नहीं अभिमान होता है। और उस बात को अगर कोई मिटाएगा तो उस व्यक्ति की विशेषता ही मिटती है, समाप्त होती है। और यही बात आक्रमक सदैव करना चाहते थे। और किसी भी व्यक्ति की इस प्रकार की विशेषता मिट जाती है, या समाज की मिटती है विशेषता, या किसी भी देश की जिसको हम स्व कहते हैं, तो वो देश अच्छा गुलाम बनता है, क्योंकि उसको अभिमान रखने लायक उसके पास कुछ बचता ही नहीं। और जिसके पास कुछ नहीं होता है वो दूसरों की नकल करने में ही अपने जीवन की श्रेष्ठता मानता है, क्योंकि उसके पास अच्छा कुछ है ही नहीं। जीवन में कुछ करना है तो उसके पास कुछ है ही नहीं, दूसरों की ओर देखकर, उनसे कुछ बातें समझकर अपने जीवन को चलाना, उसको कहते हैं नकल करते करते अपने जीवन को चलाना, तो ये तो गुलामी है। तो ऐसे लोगों को तैयार करना ये सतत आक्रमकों का प्रयास रहा। इसलिए अपने देश पर भी शतकों पूर्व केवल अंग्रेज नहीं, तो अंग्रेज आने के पहले शायद इतिहास में ऐसे पता चलता है कि 8वीं शती में अपने देश पर अरब लोगों का आक्रमण हुआ, तो उन्होंने भी यही किया, इस देश की विशेषताओं को मिटाना। अपने देश की विशेषताएं क्या थी? अभी मैं आपके परिसर में घूम रहा था तो मुझे तक्षशिला, विक्रमशिला ऐसे नाम दिखाई दिए। ये नाम क्या है? तो अपने देश में ये सारे विश्वविद्यालय थे, इन नामों से प्रसिद्ध थे दुनिया में। अगर कोई दुनिया में किसी भी कोने में ऐसा विचार जिसके मन में आता था कि मुझे ज्ञान प्राप्त करना है, तो उसके मन में आता था कहां जाना चाहिए? भारत में जाना चाहिए, क्योंकि विश्वविद्यालय नाम की कल्पना उस समय दुनिया में अन्य किसी भी देश में थी ही नहीं।
भारत छोड़कर कोई देश या कोई समाज ज्ञान की निर्मिति कर रहा था ऐसी स्थिति नहीं थी। इसलिए लोग आते थे भारत में ज्ञान प्राप्त करने के लिए, क्योंकि भारत ही ऐसा एक देश था कि जिसमें ज्ञान की निर्मिति करते थे हम लोग। तो इस प्रकार की भारत की विशेषता को मिटाना, ताकि ये लोग भूल जाए कि उन्होंने कभी ज्ञान का निर्माण किया था और पूरे विश्व में लोग इनको विश्वगुरु ऐसे मानते हैं, इसको अगर मिटाएंगे तो ये लोग अच्छे गुलाम बनेंगे, क्योंकि ज्ञान के लिए फिर वो दूसरे देशों की ओर देखना शुरू करेंगे। आपने शायद ये सुना होगा कि नालंदा नाम का एक विश्वविद्यालय था, उस पर आक्रमण किया बख्तियार खिलजी नाम के एक व्यक्ति ने। नालंदा को तो तोड़ा ही उसने, यानी वास्तु को तोड़ा, लेकिन वहां पर जो ग्रंथालय था उसको जलाया उसने। और इतिहास हमें ऐसे बताता है कि लगभग 6 महीने तक वो ग्रंथालय जलता रहा, यानी हम कल्पना ही कर सकते हैं कि 6 महीने तक जलता रहा ऐसा ग्रंथालय, यानी उसमें कितने पुस्तक होंगे, कितने ग्रंथ होंगे, कितना ज्ञान का भंडार होगा, इसकी केवल कल्पना कर सकते हैं। 6 महीने तक कोई बात जलती रहती है ये कल्पना करना भी कठिन है आज। तो हम समझ सकते हैं कि उनका हेतु क्या था। मजेदार बात है कि नालंदा अगर आज जहां खंडहर है वहां भी एक विश्वविद्यालय शुरू हुआ है, वहां जाना है तो जिस रेलवे स्थानक पर आपको उतरना होता है उसका नाम है बख्तियारपुर, यानी जिसने उसको तोड़ा उसके नाम से वो स्थानक है। कितनी विचित्र बात है देखिए। लेकिन कुल मिलाकर इनका विषय उद्देश्य यह था कि भारत की विशेषताओं को मिटाना, यहां का क्या अच्छा है जिसका ये लोग अभिमान रखते हैं, जिसके बारे में उनको अपने आप के बारे में गौरव लगता है, उसको मिटाना। यही बात सतत चलती रही। अपने देश में अपना देश श्रद्धा का केंद्र है ऐसे माना जाता है, ये पुण्य भूमि है ऐसा कहते हैं। तो यहां लाखों मंदिर है और यहां का व्यक्ति ऐसा नहीं है कि बस मेरे ही ईश्वर में आपको विश्वास रखना है, अगर ये आप नहीं रखेंगे तो आप जीने के लायक नहीं है, आपको मैं मार दूंगा, ऐसा भारत का मन नहीं है। भारत में सभी देवताओं का सम्मान है। कभी भारत ने ऐसे नहीं किया कि मेरे ईश्वर को नहीं मानते हो मर जाओ मार दूंगा मैं तुम्हें, ऐसे कभी भारत ने नहीं किया। तो भारत में ऐसे श्रद्धा के केंद्र है उनको तोड़ा गया, उनको जलाया गया, उनको मिटाने का प्रयास हुआ, उनको लूटा गया। तो अपने देश पर जो आक्रमक थे उनकी ये रीति थी, उनके हाथ में साधन थे हथौड़ा तलवार आग मशाल, उसके आधार पर भारत की विशेषताओं को मिटाना। अंतिम आए अंग्रेज अपने देश पर आक्रमण करते हुए। अंग्रेजों ने शायद इस प्रकार के कुछ काम किए ऐसे हमें इतिहास नहीं बताता। तो अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने हमें गुलाम कैसे बताया। अभी श्रीमान दशोरा जी ने जो उल्लेख किया कि मैकॉले ने ऐसे सोचा कि यहां लोग भारत के रक्त और वर्ण के रहे, लेकिन उनकी नीतिमत्ता, उनका विचार, उनकी नैतिकता, उनकी बुद्धि, ये सब अंग्रेजों जैसी बने। ये इस प्रकार का परिवर्तन भारत के व्यक्ति में करना, ये हथौड़ा तलवार हाथ में मशाल लेकर उन्होंने किया नहीं किया, उन्होंने उपयोग किया विज्ञान का। सुनकर आश्चर्य होगा लेकिन अंग्रेजों का सेना तलवार हथौड़ा ये साधन कभी नहीं था। अंग्रेजों ने विज्ञान का उपयोग करके अपने देश में जितनी सारी बातें हैं उसको उन्होंने छोटा दिखाया, ये तो एकदम अंधश्रद्धा की बातें हैं। यहां घूमते घूमते मैंने देखा कई संस्कृत के अच्छे अच्छे श्लोक लिखे हैं, उपनिषद के, रामायण महाभारत के, अन्य ग्रंथों के। उन्होंने कहा ये तो सब
कल्पना की बातें हैं, माइथोलॉजी ऐसे शब्द का उन्होंने उपयोग किया, और पूछा रामायण का आप एक साक्ष्य बताओ। विज्ञान में कहते हैं ना एविडेंस बेस्ड रिसर्च, तो उन्होंने कहा इसका साक्ष्य बताओ क्या है रामायण, क्या है रामायण का बचा हुआ, अगर था राम तो कुछ उसका चिन्ह होना चाहिए, बताओ, कुछ है नहीं, तो ये कल्पना की बातें हैं। आपको शायद ये पता होगा कि पूरा ईसाई जगत यानी यूरोप ये मानता है कि इस ब्रह्मांड की उत्पत्ति ईसा के पूर्व 4000 साल हुई, 4004, यानी उनके मन के अंदर इस पूरे ब्रह्मांड की कल्पना इतनी छोटी है, 6000 साल की है। आज का विज्ञान तो उसको ध्वस्त करता है और कहता है 13 अरब वर्षों से भी अधिक। आज के जो महाविस्फोट सिद्धांत यानी बिग बैंग थियरी जिसको कहते हैं, उसके आधार पर देखेंगे तो 13 अरब से भी अधिक वर्ष। और ये लोग क्या कहते हैं कि केवल 6000 वर्ष, इतना छोटा ब्रह्मांड है, 6000 साल पहले ही ये ब्रह्मांड तैयार हुआ, यानी उसके पहले अगर जो कुछ कोई बताएगा तो वो सारा झूठ है, वो कल्पना की बातें हैं, ऐसा ही मान लिया उन्होंने। आपको शायद आश्चर्य होगा कि आज अमेरिका जैसे देश में एक संस्था है, उसका नाम है फ्लैट अर्थ सोसाइटी, यानी वहां लोग ऐसे कहते हैं कि ये पृथ्वी चपटी है, समतल है आज भी, लेकिन अपने देश में सुंदर शब्द है भूगोल, भूगोल है, एक शब्द से ही आपको ज्ञान मिलता है, ये अपना देश है, और वहां अर्थ कहने से बताना पड़ता है, अर्थ इज स्फेरिकल इन नेचर ऐसे बताना पड़ता है, हमारे यहाँ एक शब्द ही हमें सब कुछ बता देता है, भूगोल, कितना सरल है। लेकिन वहां पर वो विज्ञान की बातें करते हैं, हमें विज्ञान पढ़ाना चाहते हैं और बताते हैं आप तो पीछे है, हमारी नकल कर रहे, लेकिन वहां पर अभी फ्लैट अर्थ सोसाइटी चलती है, और चंद्रमा पर जो उन्हीं का यान गया वो कहते हैं ये सब झूठा है, क्योंकि उस यान ने पृथ्वी के चित्र निकाले, उसमें भी पृथ्वी गोला है ऐसी दिखाई देती है, वो कहते हैं ये सब झूठा है, दीज आर ऑल मॉर्फ पिक्चर्स, ऐसा वो कहते हैं। कितनी विचित्र बात है, लेकिन ऐसे लोगों ने भारत के सारे विज्ञान को झूठा ठहराया। अभी यहां पर संस्कृत में लिखा है ऐसे मैंने कहा ना, उन्होंने कहा संस्कृत को मरी हुई भाषा है, आप क्यों उसको लेकर चल रहे हो, संस्कृत को जब तक छोड़ेंगे नहीं तब तक आप आधुनिक जगत में कैसे चल पाओगे, ऐसे बताया, संस्कृत मरी हुई भाषा है। मुझे पता नहीं आप में से कितने लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग इन बातों को समझते हैं या जानते हैं। सामान्य शब्दों में अगर कहना है तो आज ये विचार चल रहा है कि यंत्र के अंदर मनुष्य का निर्माण करना, यंत्र मानव, तो सबसे पहले कठिनाई जो है आज भी है जिसको लांघना बड़ा मुश्किल हो रहा है वो बात है भाषा। यंत्र को भी समझे और मानव को भी समझे, ऐसी दोनों के लिए समान भाषा कौन सी होगी, तो इस प्रकार की कल्पना लोग कर रहे हैं, और इसके लिए उन्होंने वहां पर काम शुरू किया और उसको उन्होंने कहा साइंस ऑफ लैंग्वेजेस। जैसे न्यूटन के नियम पढ़ते हैं ना, वैसे भाषा के भी कुछ नियम होने चाहिए, और इस बात की शुरुआत करने वाले कुछ लोग थे, उनमें एक बड़े विद्वान थे अमेरिका में, उनका नाम था लियोनार्ड ब्लूमफील्ड। उन्होंने पाणिनि की अष्टाध्यायी, जो संस्कृत व्याकरण का मौलिक मूलभूत ग्रंथ है, जो अपने देश में वो लोग भी ये मानते हैं कि 3500 साल पहले पाणिनि नाम का व्यक्ति भारत में हुआ जिसने इस ग्रंथ की रचना की, और वो ग्रंथ आज के आधुनिक भाषा विज्ञान का आधारभूत ग्रंथ है। और उसके बारे में लियोनार्ड ब्लूमफील्ड क्या लिख कर गए, उन्होंने कहा कि दिस इज द ग्रेटेस्ट मॉन्यूमेंट ऑफ ह्यूमन इंटेलेक्ट, यानी मनुष्य की बुद्धि का, प्रतिभा का सबसे सुंदर और सबसे अच्छा एक चिन्ह अगर दुनिया में है तो कौन सा है, ये पाणिनि द्वारा लिखित अष्टाध्यायी। लेकिन अंग्रेजों ने हमें क्या बताया, ये तो मरी हुई भाषा है, इसको छोड़ दो,
इसमें जो ज्ञान है वो सारा अंधश्रद्धा से भरा हुआ है। इट इज द मोस्ट रिग्रेसिव नॉलेज इन दिस वर्ल्ड, ऐसा उन्होंने बताया। मैकॉले ने बताया कि आपके हजार ग्रंथ, उसमें जितना सारा ज्ञान है वो यूरोप के केवल 50 पुस्तकों के अंदर है। इसलिए 1000 ग्रंथ जलेंगे, मिट जाएंगे तो भी कुछ चिंता नहीं है, क्योंकि हमें हमारे यहाँ जो केवल 50 पुस्तक है उसमें सब कुछ आ गया। आपका तो ये सारा झूठा है। अभी अभी मैं कुछ दिन पहले नेशनल मैन्युस्क्रिप्ट मिशन अपने सरकार ने चलाया है, और उसके अंतर्गत एक काम चल रहा है कि विश्व में एक शब्दकोश बनाया जाए। तो अब तक का जो एक बड़ा शब्दकोश माना जाता है विश्व का, वो डच भाषा का है, नीदरलैंड्स में बना है। उसमें 4.5 लाख शब्द आए हैं, ऐसा कहते हैं है। फिर गूगल ने एक शब्दकोश विकसित किया है, ऑनलाइन है, इसलिए उसमें शब्दों की संख्या, वोकेबल्स जिसको कहते हैं, वो है 6 लाख। और पुणे में अपने पास एक डेक्कन विश्वविद्यालय, जहां से हड़प्पा मोहनजोदड़ो का काम चला, हड़प्पा मोहनजोदड़ो का उत्खनन हुआ, तो वो विश्वविद्यालय है। तो वहां पर एक संस्कृत एक शब्दकोश बनाने का काम चल पड़ा है। उसमें गए लगभग 50 वर्ष में केवल अ और आ से प्रारंभ होने वाले शब्दों की ही आज तक तैयारी चल रही है, और वो शब्द लगभग 15 लाख के आसपास है, अ और आ। बाकी तो और कितना होगा पता नहीं, कुछ विद्वान तो अंदाज लगाते ही है ना। ज्योतिषी को वो अंधश्रद्धा कहते हैं, लेकिन आज के आधुनिक विज्ञान के जो विद्वान है वो भी भविष्यवेत्ता ही है, भविष्य बताते रहते। तो वो कहते कि इस प्रकार की ये शब्दकोश का काम चलता रहा तो अगले आने वाले शायद 300 वर्षों में ये शब्दकोश पूरा होगा, ऐसा वो कहते। क्योंकि अ और आ के मिलकर ही 15 लाख शब्द बन गए, और एक एक आगे क्या क्या आएगा पता नहीं। यानी अ से प्रारंभ, आ से प्रारंभ होने वाले अपने देश में शब्द कितने हैं, जो सारे संस्कृत उद्भव है वो इतने हैं। लेकिन अंग्रेजों ने हमें बताया ये तो मरी हुई भाषा है, क्यों लेकर चल रहे हो, छोड़ दो उसको। ऐसी कई बातें अंग्रेजों ने की, विज्ञान के आधार पर की। हमें बड़ा आश्चर्य लगा कि अरे ये अंग्रेज तो कितने बड़े लोग हैं। उन्होंने मंदिर को कभी तोड़ा नहीं, लेकिन मंदिर में जाने वाले व्यक्ति के मन में, अगर मैं मंदिर में जा रहा हूं तो ठीक है क्या, लोग मेरी ओर हंसेंगे क्या देखकर। और जितना वो अंग्रेजी बोलने वाला बड़ा विद्वान, वो तो और डरता है मंदिर में जाने के लिए। मुझे पता नहीं, यहां तो मुझे बताया कि रोज हवन भी होता है, पता नहीं क्या होता है कि हवन करते समय लोग देखेंगे तो क्या होगा, मुझे एक अंधश्रद्ध व्यक्ति मानेंगे क्या। तो अंग्रेजों ने कभी हवन कुंड को तोड़ा नहीं, मंदिर को तोड़ा नहीं, मंदिर में हथियार नहीं चलाया, लेकिन मंदिर में जाने वाले व्यक्ति के मन के अंदर एक प्रश्न चिन्ह निर्माण किया कि मैं कर रहा हूं ये ठीक है कि नहीं, एक अंधश्रद्धा ये है, इस प्रकार का भाव निर्माण किया। तो अंग्रेजों ने हमारे ऊपर ये सारे अत्याचार किए, और इसके ऊपर अच्छा शोध कार्य हुआ है। एक दुर्भाग्य से अभी अभी अपने देश के एक अच्छे खगोल भौतिकी के विद्वान थे, वो एक महीना पूर्व ही उनका देहांत हुआ, उनका नाम था राजेश कोचर। उन्होंने एक शोध पत्र लिखा है, इंटरनेट पर आप वो देख सकते हैं। उसका शीर्षक है साइंस यूटिलाइज्ड एज अ टूल टू कंसोलिडेट कॉलोनियल रूल इन इंडिया, यानी विज्ञान का एक साधन इस नाते उपयोग कैसे किया गया उपनिवेशिक सत्ता को मजबूत करने के लिए। दूसरे एक विद्वान है डॉक्टर आशीष नंदी, उन्होंने भी ऐसा अध्ययन किया है, और उन्होंने एक शोध आलेख लिखा है। उसका शीर्षक है साइंस एज अ रीजन ऑफ स्टेट, यानी सत्ता का, स्टेट यानी सत्ता, सत्ता का विज्ञान एक साधन कैसे होता है, और उसका उपयोग करते हुए कैसे लोगों को भ्रमित किया जा सकता है। यह आशीष नंदी है, उन्होंने उसमें बड़ा एक सुंदर एक निरीक्षण इतिहास का अध्ययन करने के बाद लिखा है। वो ऐसे लिखते हैं, ब्रिटिश कॉलोनाइजर्स यूटिलाइज अ ब्लैक मैजिक,
which was based on modern science to impress the minds of natives. यानी यहाँ के लोगों के मनों को प्रभावित करने के लिए काली जादू का उपयोग किया जो आधुनिक विज्ञान से बनाई गई थी. देखिए ये इस प्रकार का खेल अंग्रेजों ने अपने यहां पर खेला. अपने देश की दूसरी विशेषताएं क्या थी? ज्ञान के अलावा अपना देश विश्व का सबसे समृद्ध देश माना गया. एंगस मेडिसिन नाम के एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री है, और वो केवल अर्थशास्त्री यानी इकोनॉमिस्ट नहीं है, ही इज नोन एज वन ऑफ द फोरमोस्ट हिस्टोरियन ऑफ इकोनॉमिक्स ऑफ दिस वर्ल्ड, यानी अर्थशास्त्र का इतिहास. उन्होंने ईसा मसीह के जन्म के बाद यानी 2000 साल का अर्थशास्त्र का इतिहास लिखा है. उसका अध्ययन करने के बाद उनको क्या ध्यान में आया? आजकल आधुनिक अर्थशास्त्र किसी भी देश की संपत्ति का अगर मापन करता है तो उसके लिए एक निकष है, सकल घरेलू उत्पाद GDP, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट. तो वो कहते हैं कि विश्व में 2000 साल में से पहले 1700 साल किस देश का सकल घरेलू उत्पाद विश्व में सर्वाधिक था. आप सुन रहे हैं ना, 2000 साल में 1700 साल पहले. तो उसका उनके पास उत्तर है भारत. अगर वो दूसरी बात पर आते और कहते हैं कि विश्व में ऐसा कौन सा देश है कि जिससे विश्व में सबसे अधिक निर्यात होती थी, यानी निर्यात करने वाला विश्व का सबसे बड़ा देश, उसके लिए भी उनके पास उत्तर है भारत. भारत एक अकेला देश ऐसा था 17वीं शती तक, यानी पहले 1700 साल ईसा मसीह के बाद, कि भारत लगभग विश्व के निर्यात व्यापार का 25% हिस्सा भारत ही पूरा करता था. इतनी बातें भारत से दुनिया के हर कोने में जाती थी. ये भारत की समृद्धि थी, इतना भारत धनवान था, इसलिए तो ये सारे लोग यहां आते रहे ना. भारत से चोरी करने के लिए तो आए, किस लिए आए? यहां ज्ञान प्राप्ति के लिए थोड़ी आए. आते तो हाथ में हथौड़ा तलवार ऐसा लेकर नहीं आते. अभी अभी दशोरा जी ने एक उल्लेख किया कि अपने देश में अंग्रेजों का शासन प्रारंभ हुआ प्लासी की लड़ाई के साथ 1757. जून 1757 में बंगाल में बंगाल नवाब के विरोध में ये लड़ाई हुई. और उसके बाद उन्होंने उल्लेख किया कि 1760 में प्रथम औद्योगिक क्रांति, हम अभी इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन 4.0 में है ऐसा हम कहते हैं. तो पहली औद्योगिक क्रांति 1.0 ये शुरू कब हुई? 1760 में. और आप सब जानते हैं कि किसी भी उद्योग को अगर सफल बनना है तो दो बातों की आवश्यकता रहती है. एक तो पैसा चाहिए, पूंजी कैपिटल, और दूसरी बात चाहिए नेचुरल रिसोर्सेस, प्राकृतिक संसाधन. ये दो बातें हैं तो किसी भी उद्योग को चलाना संभव है, सफलता मिल सकती है. ये दोनों बातें अंग्रेजों के पास जितनी चाहिए उतनी थी नहीं कभी, इसलिए उनका पूरा ध्यान भारत पर था. इसलिए उन्होंने जिसका उल्लेख किया 1767 में भारतीय सर्वेक्षण विभाग यानी सर्वे ऑफ इंडिया, इस संस्था की स्थापना की. और 1757 से लेकर 1947, ये पहले जो, और 47 के थोड़ा पहले हम जाएंगे 1857, जब अपने देश का प्रथम स्वतंत्रता युद्ध हुआ जिसमें रानी झांसी वगैरह ये सारे लोग थे. अंग्रेजों को बड़ा जोरदार धक्का लगा. उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन पूरा हो गया और अंग्रेज महारानी का शासन शुरू हुआ अपने देश में, सीधा शासन ब्रिटेन का. उसके पहले ईस्ट इंडिया कंपनी नाम की एक व्यापारी उद्योग इस देश को चला रहा था. कितनी विचित्र बात थी देखिए. लेकिन उन्होंने अपने देश में पहले 100 साल यानी 1757 से 1857 तक अपने देश में अगर कुछ काम किए विज्ञान की दृष्टि से तो क्या थे? उन्होंने अलग अलग प्रकार के सर्वेक्षण करने वाली संस्थाओं का निर्माण किया. सर्वे ऑफ इंडिया, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, बोटैनिकल सर्वे ऑफ इंडिया,
जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ट्रिग्नोमेट्रिक सर्वे ऑफ इंडिया। भारत सरकार आज डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी क्या कहता है पता है? अपने वेबसाइट पर आज अभी भी आप खोल सकते हैं वेबसाइट, और उसमें लिखा है द ओल्डेस्ट साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन अंडर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टूडे इज द सर्वे ऑफ इंडिया विच वॉज एस्टैब्लिश्ड बाई ईस्ट इंडिया कंपनी इन द ईयर 1767। ये DST के वेबसाइट पर आपको देखने मिलेगा। कितनी विचित्र बातें, देखिए जो बात अंग्रेजों ने शुरू की अपने देश को लूटने के लिए, उसके बारे में वर्तमान सरकार और डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहता है कि दैट इज द ओल्डेस्ट साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन अंडर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टुडे। ऐसी स्थिति है। और ये सारी बातें की, रेलवे भी आई 1853 में, रेलवे दौड़ने लगी अपने देश में। रेलवे क्यों आई? अपने यात्रियों की सुविधा के लिए नहीं, तो यहां का कच्चा माल इंग्लैंड तक ले जाना, और उसके लिए मुंबई बंदरगाह था, तो मुंबई लेकर आना और मुंबई से उसको इंग्लैंड भेजना। तो पहली रेलवे शुरू हुई मुंबई में। अभी अभी मैं पंजाब में था, यहां से थोड़ा पास में मालवा नाम का क्षेत्र है, यानी बठिंडा, पटियाला, फिरोजपुर, ये तो फिरोजपुर से मुंबई एक रेल चलती है, उसका नाम है पंजाब मेल। पंजाब में भी कपास नहीं होती थी, अंग्रेजों ने मैनचेस्टर की मिल चलाने के लिए आवश्यक कपास वहां के किसानों पर अत्याचार करते हुए वहां पर शुरुआत उसकी की, और उस कपास को मुंबई तक ले जाना है क्योंकि मैनचेस्टर की मिल चलनी है, इसलिए उन्होंने रेल लाइन बिछाई। फिरोजपुर के लोगों को मुंबई में कुछ काम नहीं था, कपास ले जाना था, और उसके लिए बनाई। और पहले आपने रेलवे देखी होगी, तो रेलवे के नीचे जो रेल ट्रैक्स के नीचे जो स्लीपर्स रहते, वो अभी कंक्रीट के बनते, उस समय लकड़ी के बनते थे। तो अभी मैं वहां गया था तो लोगों ने बताया कि यहाँ के जंगल को इतना तोड़ा काटा कि उसके लकड़ी के स्लीपर्स यहाँ सतत बनाते रहे, और इतनी वो रेल चलती थी कपास लेकर जाना। और आपको शायद आश्चर्य होगा कि अभी वर्तमान में हम अपने देश को बड़ा बनाना चाहते, बड़ा देश बनना चाहिए, तो सोच रहे अभी सारे अपने देश के अर्थशास्त्री वो ऐसा मानते हैं कि अपना देश अगर अर्थ के क्षेत्र में बड़ा होना चाहिए, क्योंकि अभी भी हम तीसरे स्थान पर है ऐसे माना जाता है, अमेरिका चाइना के पीछे हम है, भारत एक उभरता हुआ आर्थिक सत्ता का केंद्र। लेकिन आज अपने देश में कल्पना क्या है पता है? कि हम अपने देश की अर्थव्यवस्था को $5 trillion की अर्थव्यवस्था बनाए, $5 trillion। आप सुनकर शायद हैरान हो जाएंगे कि अंग्रेजों ने 1757 से 1947 190 वर्ष में अपने देश को लूटा कितना है। तो अभी अभी 2018 में उसका शोध कार्य करके एक विदुषी महिला ने उसको विश्व के सामने प्रस्तुत किया, वो आंकड़ा है $45 trillion। यानी जो आज हम सपना देख रहे हैं उससे 9 गुना उन्होंने लूटा है अपने देश को। और ये तोड़कर फोड़कर जलाकर नहीं, तो विज्ञान के द्वारा अपने देश की साधन संपदा का अध्ययन करते हुए यहां से उसको उठा कर ले गए। अपने देश में जंगल सत्याग्रह की बात सुनते हैं, उन्होंने वन कानून लाया, जंगल एक्ट, फॉरेस्ट एक्ट। किस लिए? क्योंकि यहां का व्यक्ति जंगलों में रहता था और जंगल के साथ ही उसका जीवन चलता था, तो उस व्यक्ति को वहां से हटाना, सारे जंगलों को सरकार के कब्जे में लाना ताकि सरकार जो चाहे यहां से उठा सके। अपने देश में उन्होंने आजकल जैव विविधता की बात करते हैं बड़ी, हम यहां पर भी मुझे दिखाया गया कि कुछ पक्षियों के चित्र लगाए और बताया गया कि 49 विविध जाति के पक्षी यहां मिलते हैं। तो ये विविधता है और उसके कारण ये प्रकृति चलती है अच्छी, तो उन्होंने इसको मिटाया। अभी अभी मैं आसाम गया था तो वहां चाय की बागान है, यहां भी लोग चाय पीते हैं। चाय कहां से आती है? राजस्थान में कहीं पर भी चाय नहीं बनती, दार्जिलिंग या असम टी ऐसा करके हम पीते हैं, यानी वहां से यहां तक चाय आती है जो अपने देश में कभी थी नहीं। तो असम में जाने के बाद वहां के लोग आज के बड़े चिंतित है क्योंकि वहां की जैव विविधता को मिटाया गया, चाय के बागान खड़े किए गए, जैव विविधता को मिटाया।
और उसका परिणाम आज हम भुगत रहे। आज जो पर्यावरणीय समस्या है उसमें अपने देश में जो बायोडायवर्सिटी के बारे में समस्या है उसका प्रमुख कारण अंग्रेजों का शासन है। इस प्रकार से उन्होंने अपने देश को लूटा है। यानी केवल ज्ञान के क्षेत्र में हमें छोटा दिखाया ऐसा नहीं, झूठा दिखाया ऐसा नहीं, तो अपने देश को इस प्रकार से लूटा। और ये विज्ञान के बिना संभव नहीं था। उनके देश में आवश्यक बातों को भारत में तैयार करना, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं ना, कभी नक्शे में देखा होगा इंग्लैंड कितना छोटा है, भारत कितना बड़ा है। और केवल भूमि में नहीं तो जनसंख्या में भी, शायद आपको पता होगा 1947 में अपने देश की जनसंख्या 35 करोड़ थी और इंग्लैंड की मात्र 3 करोड़ थी। यानी इतना छोटा देश है वो। अपने देश से इस प्रकार की सारी बातें लेकर अपने देश को चलाना, इस प्रकार से अंग्रेजों ने हमें गुलाम किया, बुद्धि की दृष्टि से, नैतिकता की दृष्टि से, भाषा की दृष्टि से, और प्रत्यक्ष यहां का धन ले जाकर भी। अंग्रेजों ने हमारे देश में कभी ये, उनके देश में जो आधुनिक विज्ञान था, जो बन रहा था, टेक्नोलॉजी बन रही थी, उसको अपने देश में सिखाने का प्रयास कभी नहीं किया। उन्होंने रोक कर रखा। उनको पता था कि ये भारत में अगर सिखाएंगे तो गड़बड़ होगी, क्योंकि भारत के लोग कैसे हैं, पूरी दुनिया जानती है कि यही तो देश है जिसने अब तक पूरे विश्व को साइंस टेक्नोलॉजी दी। यहां के लोगों ने तो गणित विश्व को दिया। आपने शायद आइंस्टाइन की एक बड़ी प्रसिद्ध बात सुनी होगी, वी ओ लॉट टू इंडियंस बिकॉज इंडियंस हैव टॉट अस हाउ टू काउंट, विदाउट विच दिस ग्रेट एडिफिस ऑफ साइंस वुड नॉट हैव बीन पॉसिबल। ऐसे आइंस्टाइन कहते। यानी आइंस्टाइन और उसके पुरखे और यूरोप के लोग ये जानते थे कि ये सारा भारत से तो मिला है। अगर भारत के लोगों को विज्ञान प्रौद्योगिकी ये सिखाएंगे जो हम यहां पर कर रहे, तो कैसे ये तो हमारे आगे चले जाएंगे। ये सारी बातें देखकर अपने देश में ऐसे लोग थे कि उन्होंने इन सारी बातों को समझकर अंग्रेजों के इस षड्यंत्र के विरोध में संघर्ष प्रारंभ किया। और वो सारे संघर्ष करने वाले लोग विज्ञान के क्षेत्र के थे। अपने देश में डॉक्टर महेंद्रलाल सरकार, यहां से यहां तो चित्र चला गया जो पहले लगाया था, उसमें दूसरे क्रमांक पर उनका चित्र दिखाई दिया था, मैंने देखा था। तो वो महेंद्रलाल सरकार, उन्होंने ये समझा, और वो भी उनकी बड़ी मजेदार बात है, वो अपने 1835 में अंग्रेजों ने अपने यहां पर एक मेडिकल स्कूल कोलकाता में शुरू की। महेंद्रलाल सरकार उसमें पढ़ने के लिए गए, क्योंकि अंग्रेज जानते थे कि युद्ध भारत में बहुत उन्हें करना पड़ रहा है, ये एक स्वास्थ्य चिकित्सकों की सेवा आवश्यक है, डॉक्टर आते उनको सहयोग करने के लिए भारत में कुछ व्यक्ति तैयार करने चाहिए, इसलिए वो मेडिकल स्कूल शुरू हो गई। महेंद्रलाल सरकार वहां पढ़ने के लिए गए। महेंद्रलाल सरकार का जन्म 1835 के 2 साल पहले ही हुआ था, 1833 में। बहुत बुद्धिमान थे, केवल स्वास्थ्य विज्ञान नहीं तो भौतिक, रसायन, गणित, खगोल विज्ञान आदि में उनकी रुचि थी और बहुत बुद्धिमान थे। अंग्रेज भी प्राध्यापक अगर वो अनुपस्थित होंगे तो महेंद्रलाल को बता कर जाते थे, भैया तुम आज इस विषय को पढ़ाना। यानी छात्र होते हुए भी उनकी एक क्षमता थी। महेंद्रलाल सरकार डॉक्टर बन गए, अपने देश के वो दूसरे एमडी माने गए, यानी स्नातकोत्तर, ये उस प्रकार की शिक्षा थी उनकी, और बड़े प्रसिद्ध थे। अपने देश में 1863 में ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन की शुरुआत हुई। आजकल आपने सुना होगा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन नाम की एक संस्था अपने देश में चलती है, वो जहां से शुरू हुई वो ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन है। उसका प्रारंभ अपने देश में 1863 में हुआ। उस समय महेंद्रलाल सरकार 30 साल के थे, 1833 से 1863। महेंद्रलाल सरकार को ही अंग्रेजों ने ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन का सेक्रेटरी बनाया। और उस समय जर्मन लोग भी अपने देश में आए थे, उन्होंने होम्योपैथी नाम की बात लाई थी। आपने होम्योपैथी के बारे में सुना ही होगा। जर्मन और अंग्रेजों का आपस में युद्ध, शत्रुता है, सारे दोनों युद्ध तो उसी शत्रुता के कारण हो गए। तो उसके कारण जर्मनी से आई हुई किसी भी बात को अंग्रेज यहां देखना नहीं चाहते थे, और अंग्रेज जर्मनों का शत्रु इस नाते सतत उनकी निंदा करते थे।
उसी प्रकार से उन्होंने होम्योपैथी की भी निंदा की थी। तो ये उनके शिष्य महेंद्रलाल सरकार, उनके चेले, वो भी होम्योपैथी की जमकर निंदा करते थे। तो उन्होंने अपने पहले भाषण में, ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन के भाषण में, उन्होंने होम्योपैथी की निंदा की। अंग्रेज सारे खुश हो गए कि अरे मेकॉले ने जो सोचा था वैसा ये भारत का व्यक्ति बन गया, हमारे जैसे ही जर्मन से आए हुई सारी बातों की निंदा करता है। लेकिन 1866 में एक बात हुई कि महेंद्रलाल सरकार अपना व्यवसाय भी चलाते थे, दवाखाना चलाते थे। उनके पास बड़े बड़े लोग उस समय के थे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, बंकिम चंद्र चटर्जी, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद जी के गुरु। और महेंद्रलाल सरकार के बारे में मैंने सुना है कोलकाता में, एक जानकारी देने के लिए, उस समय महेंद्रलाल सरकार किसी घर पर जाते थे डॉक्टर इस नाते, तो उनकी फीस थी 500 रुपया। आप कल्पना कर सकते हैं कि वो किस प्रकार के डॉक्टर थे, यानी उनकी प्रसिद्धि या प्रतिष्ठा कैसी थी, कल्पना करना कठिन है। आज यहाँ का एक डॉक्टर भी 500 रुपया लेने की हिम्मत रखता है कि नहीं पता नहीं, मैं ये बात बता रहा हूँ आपको 1863 की। ऐसी उनकी स्थिति थी। तो महेंद्रलाल सरकार के पास एक रुग्ण आया, उनको लगता था मेरे दवा से तो सारे ठीक हो जाते हैं, इतना मेरा बुद्धिमान मैं हूँ। लेकिन एक रुग्ण ठीक नहीं हुआ, वो होम्योपैथी के कारण ठीक हुआ। तो उनको बड़ा झटका लगा कि ये कैसे हुआ। वो होम्योपैथी करने वाले, उनका ही एक मित्र था, उसके पास गए और उन्होंने बिल्कुल विज्ञान की दृष्टि से होम्योपैथी के बारे में चर्चा शुरू की। तब उनको ध्यान में आया कि अरे ये तो एक वैज्ञानिक पद्धति है, अंग्रेज क्या कहते हैं ये तो स्यूडो साइंस है, ऐसा नहीं है, ये तो परफेक्ट साइंस है। उनको बड़ा आश्चर्य हुआ कि अंग्रेज लोग ऐसा गलत क्यों बताते हैं, ये मेरे मित्र ने जो बताया, जिसकी आज तक मैं निंदा करता आया, वो तो मुझे बता रहा है कि ये ठीक है, ये जो उसने सारा किया वो तर्कपूर्ण है, ये लॉजिकल है, ऐसा उनको ध्यान में आया। तो अगले 1867 के ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन के सभा में बड़े प्रामाणिकता से उन्होंने कहा कि ऐसे ऐसे मेरे जीवन में हुआ, मैंने होम्योपैथी का अध्ययन किया और मैंने जो आज तक कहा कि होम्योपैथी इज अ स्यूडो साइंस, इट वॉज अ ग्रेट फॉल्ट ऑफ माइन, बट इट इज आई कुड नो आफ्टर अ ग्रेट एग्जामिनेशन एंड असेसमेंट दैट होम्योपैथी इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ परफेक्ट साइंस। ऐसा कहा उन्होंने, अंग्रेजों ने ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन से महेंद्रलाल सरकार की छुट्टी की। अंग्रेजों को यह सहन नहीं हुआ कि ये ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन का व्यक्ति होम्योपैथी की स्तुति कर रहा है, प्रशंसा कर रहा है, ये उनको सहन नहीं हुआ, उनको निकाला। यहां तक कि उनके जो शोध पत्र, रिसर्च पेपर्स ब्रिटिश मेडिकल एसोसिएशन के जर्नल में प्रकाशित होते थे, उसको छापना भी बंद किया। और महेंद्रलाल सरकार का जो व्यवसाय चलता था वो भी बंद कैसे होगा, इसके लिए सब प्रकार के अंग्रेजी सत्ता ने प्रयास किए। महेंद्रलाल सरकार को बड़ा झटका लगा कि मेरा अपराध क्या है, मैंने क्या गुनाह किया। गुनाह उनका इतना ही था, जर्मनी के द्वारा आया हुआ होम्योपैथी, उसको उन्होंने कहा दिस इज ऑल्सो परफेक्ट साइंस, यही उनका एकमात्र अपराध था। महेंद्रलाल सरकार को ध्यान में आया कि ये तो गड़बड़ है, अंग्रेज यहां पर हमें विज्ञान तो देंगे नहीं, अगर देंगे तो उनकी शर्तों पर हमें विज्ञान करना पड़ेगा, हमें अपने देश में विज्ञान करने के लिए स्वतंत्र संस्था निर्माण करने की आवश्यकता है। और इसलिए उन्होंने 1876 में अपने देश में इंडियन एसोसिएशन फॉर द कल्टीवेशन ऑफ साइंस नाम की संस्था का जन्म दिया, उसको स्थापना की, और ये अपने देश की पहली स्वदेशी विज्ञान संस्था है। और इसी संस्था से यहाँ पर जितने चित्र दिखाए गए थे, आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय, आचार्य जगदीश चंद्र बसु, सत्येंद्रनाथ बसु, मेघनाथ साह, इतना ही नहीं, ये तो भारत के वैज्ञानिकों की पहली पीढ़ी है, लेकिन अगली 2-3 पीढ़ी में भारत में एकमात्र नोबेल पुरस्कार जिनको मिला, ऐसे चंद्रशेखर वेंकट रामन, उन्होंने भी काम इसी संस्था में किया। चंद्रशेखर वेंकट रामन थे तमिलनाडु के, लेकिन कोलकाता में अंग्रेजों के नौकरी में थे, लेकिन भौतिक विज्ञान करने में रुचि थी। यहां पर कोलकाता में उनको सबसे अच्छा अनुसंधान करने के लिए अवसर मिला इस संस्था के कारण, और इसी संस्था में काम करके उनको भारत में जो एकमात्र नोबेल पुरस्कार मिला है वो उस काम के लिए मिला
जो काम उन्होंने इस संस्था में किया था। यानी देखिए कि एक स्वदेशी विज्ञान संस्था ने क्या क्या अपने देश में किया। भारत का पहला वैज्ञानिक आचार्य जगदीश चंद्र बसु है, उन्होंने बेतार संदेश वन, आज जो हम मोबाइल लेकर घूमते हैं ना, हमें लगता है बहुत मॉडर्न बन गए हम, ये बेतार संदेश वन किसने शुरू किया विश्व में? जगदीश चंद्र बसु ने। वो भारत में उन्होंने अनुसंधान किया। ये सारी बातें इस एक संस्था से हुई और ये सारे वैज्ञानिक थे जिन्होंने अंग्रेजों को ललकारा। चंद्रशेखर वेंकट रमन जी के एक भतीजे है डॉक्टर एस चंद्रशेखर, जो खगोल भौतिकी के विश्व के सबसे बड़े व्यक्ति माने जाते हैं। 1983 में उनको नोबेल पुरस्कार मिला। उनका जो शोध कार्य है उसको ये खगोल भौतिकी के अंदर एक चंद्रशेखर लिमिट इस नाम से जाना जाता है। ये चंद्रशेखर वेंकट रमन के भतीजे थे डॉक्टर चंद्रशेखर। अमेरिका में जाकर उन्होंने सारा शोध कार्य किया। तो उनको उनकी जीवनी लिखने वाले एक व्यक्ति ने पूछा कि आपको क्यों ऐसा लगता है कि भारत का विज्ञान का स्वर्ण युग, द गोल्डन एज ऑफ इंडियन साइंस, डिसेंडेड इन फर्स्ट थ्री डिकेड्स ऑफ 20th सेंचुरी, यानी 20वीं सदी जो चली गई अभी 2000 के पहले, 1900 से 2000 ये 20वीं सदी थी, उसके पहले तीन दशकों में भारत का स्वर्णयुग था, ऐसे क्यों आपको लगता है? तो ये डॉक्टर एस चंद्रशेखर ने उस जीवनी लिखने वाले व्यक्ति को उत्तर क्या दिया। डॉक्टर एस चंद्रशेखर ऐसा कहते हैं, देयर वॉज अ नीड ऑफ नेशनल एक्सप्रेशन टू शोकेस ब्रिटिश रिजिम दैट इंडियंस आर इक्वल इवन इन द डोमेन ऑफ साइंस। यानी उनको दिखाने की आवश्यकता थी कि विज्ञान के क्षेत्र में भी हम आपके बराबरी के हैं। और ये क्या कहते हैं वो, देयर वॉज अ नीड ऑफ नेशनल एक्सप्रेशन। चंद्रशेखर जी का मानना यह था कि एक देशभक्ति के कारण इस प्रकार का कार्य भारत के वैज्ञानिकों के कारण हुआ। अपने देश में सत्याग्रह ऐसा सुनते ही हमें महात्मा गांधी जी का स्मरण होता है, स्वाभाविक है, उन्होंने सत्याग्रह की मालिका चलाई। लेकिन मुझे अध्ययन करते करते एक अपने देश का शायद गांधी जी के 33 साल पूर्व हुआ एक सत्याग्रह मिला। मैं वो कथा को आपको बताता हूं, आपके ऊपर छोड़ दूंगा इसको सत्याग्रह कहना या नहीं कहना। जगदीश चंद्र बसु इंग्लैंड में पढ़कर वापिस आए, बीएससी फिजिक्स 1884 में वो वापिस आए। उनका जन्म है 1858 का, 1884 में वापिस आए बीएससी फिजिक्स होकर। आप कल्पना कर सकते हैं कि 1884 में, यानी आज से लगभग 140 साल पहले, जो व्यक्ति इंग्लैंड से बीएससी फिजिक्स होकर आया उसको यहां पर आगे क्या करना, इसकी चिंता थी, क्या कौन सी नौकरी थी। आजकल किसी भी विश्वविद्यालय से निकलने के बाद बताया जाता है ना कि आपकी एम्प्लॉयबिलिटी कितनी है, ऑन कैंपस जॉब कितने लोगों को मिला। ऐसा था नहीं, वो इंग्लैंड से वापिस आए थे, देश के लिए कुछ करना है इसलिए वापिस आए। उस समय अंग्रेजों ने अपने देश में विज्ञान की शिक्षा की सुविधा उपलब्ध नहीं की थी। एक छोटा प्रेसिडेंसी कॉलेज वहां पर था कोलकाता में, वहां पर विज्ञान थोड़ा पढ़ाया जाता था लेकिन प्रयोगशाला वहां पर नहीं थी। आप कल्पना कर सकते हैं कि प्रयोगशाला के बिना कैसे पढ़ा सकते हैं विज्ञान। ये जगदीश चंद्र बसु बीएससी फिजिक्स होकर वापस आए और उनके गुरु थे लॉर्ड रैले। उस समय रॉयल सोसाइटी लंदन के वो अध्यक्ष थे और 1904 का नोबेल पुरस्कार उनको बाद में मिला। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत तो 1900 में हुई थी। तो ये लॉर्ड रैले ने अपने इस छात्र के बारे में पत्र लिखा था उस समय भारत के जो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड रिपन उनको, और कहा था कि मेरा सबसे बुद्धिमान छात्र है, इंग्लैंड में नहीं रहना चाहता, भारत वापिस आ रहा है, उसको उसकी बुद्धिमत्ता के अनुसार, उसकी क्षमता के अनुसार अच्छा काम देना चाहिए। यहां पर वो आए और लॉर्ड रिपन का, गवर्नर जनरल यानी आज के राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपति उस समय इंग्लैंड के ही थे वो, उन्होंने भी पत्र लिखा, ब्रिटिश ऑफिसर थे, एजुकेशन ऑफिसर कोलकाता में, उनको कि इनको कुछ ना कुछ अच्छा काम दीजिए, वो सिखाना चाहते। जगदीश चंद्र बसु ने आवेदन दिया कि मैं तो यहां भौतिक विज्ञान का शिक्षक बनना चाहता हूं। उस समय अंग्रेजों ने अपने देश में शिक्षा की पद्धति बड़ी विचित्र बनाई थी, कितना अत्याचार अन्याय था देखिए। एक थी इंपीरियल एजुकेशन सर्विस और दूसरी थी प्रोविंशियल एजुकेशन सर्विस। इंपीरियल एजुकेशन सर्विस में केवल ब्रिटिश व्यक्ति पढ़ाता था और प्रोविंशियल एजुकेशन सर्विस में भारत का व्यक्ति।
दोनों की शिक्षा, दोनों की क्षमता, दोनों का ज्ञान समान होने पर भी ब्रिटिश व्यक्ति को अगर 1000 रुपया वेतन उस समय का था तो भारत के शिक्षक को 300 रुपया दिया जाता था। इसको कहते हैं रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, वर्ण भेद, एपर्थिड, ये चलता था भारत में। जगदीश चंद्र बसु ने आवेदन दिया, उस समय अपने देश में विज्ञान की पढ़ाई होती नहीं थी, जो थोड़ी होती थी वो अंग्रेज पढ़ाते थे। जगदीश चंद्र बसु ने आवेदन दिया कि मैं यहां शिक्षक बनना चाहता हूं, तो जगदीश चंद्र बसु को उत्तर कैसे मिला? उनको उत्तर मिला, एज इंडियंस हैव नो एप्टीट्यूड फॉर एग्जैक्ट मेथड्स ऑफ साइंस, वी कैनॉट अलाउ यू टू टीच फिजिक्स ओवर हियर। यानी भारत के लोगों को तर्कपूर्ण विचार करने की क्षमता नहीं है, इसलिए भारत के व्यक्ति को हम भौतिक विज्ञान पढ़ाने नहीं देंगे। अगर ये एक व्यक्ति इस नाते उन्होंने एप्लीकेशन किया था, आवेदन किया था, तो उनका उत्तर क्या मिलना चाहिए था? जगदीश चंद्र बसु, एज यू डोंट पजेस एनी एप्टीट्यूड फॉर एग्जैक्ट मेथड्स ऑफ साइंस, वी विल नॉट अलाउ यू एज एन इंडिविजुअल टू टीच फिजिक्स ओवर हियर। लेकिन उत्तर क्या मिला? एज इंडियंस हैव नो एप्टीट्यूड फॉर एग्जैक्ट मेथड्स ऑफ साइंस, यानी पूरे भारतवासियों को चपेट में लिया गया, क्योंकि अंग्रेज कहते थे भारत के लोग तो मूर्ख है, उनको तर्क करना ही नहीं आता। और उनको कहा कि ऊपर से दबाव था ना, लॉर्ड रिपन से, यानी जो यहां का राजा था अंग्रेज, उसके ऊपर उसका दबाव था, इसलिए उन्होंने जगदीश चंद्र बसु को अंत में लिया और कहा कि आपको तो एक तो प्रोविंशियल एजुकेशन सर्विस में लेंगे और उसमें भी टेम्पररी बेसिस पर लेंगे, इसलिए आपका वेतन 300 रुपया भी नहीं होगा तो 100 रुपया होगा। यानी जो व्यक्ति बीएससी फिजिक्स इंग्लैंड में पढ़कर आया, भारत में तो सुविधा ही नहीं थी, इंग्लैंड में वो अकेले पढ़ते थे क्या, उनके पास अंग्रेज बच्चे थे, उसमें भी जगदीश चंद्र बसु बुद्धिमान छात्र, श्रेष्ठ छात्र इस नाते उस विश्वविद्यालय में प्रथम क्रमांक पर आए थे, ऐसे व्यक्ति को भी अंग्रेज क्या कहते थे? यू डू नॉट हैव एप्टीट्यूड फॉर एग्जैक्ट मेथड्स ऑफ साइंस। उन्हीं की शिक्षा पद्धति में पढ़कर आए थे ना, और वहां पर भी एक अव्वल, गुणवत्ता में श्रेष्ठ बन चुके थे ना, तो भी उनके लिए ये अन्याय था। जगदीश चंद्र बसु ने कहा कि मैं आपका एक पैसा भी वेतन इस नाते नहीं लूंगा, लेकिन यहां मैं भौतिक विज्ञान पढ़ाऊंगा। और ये काम उन्होंने एक महीने के लिए नहीं किया, आप में सबको पता होगा कि एक महीने के बाद जब वेतन मिलने की कुछ बात आती है तो कैसे लोग राह देखते रहते। जगदीश चंद्र बसु ने वेतन नहीं लिया, एक महीना, दो महीना, तीन महीना नहीं, 3 साल उन्होंने वेतन लेने बिना पढ़ाया और सिद्ध किया अपने आप को कि भारत का व्यक्ति कितना अच्छा भौतिक विज्ञान पढ़ा सकता है। उनकी जीवनी जिसने लिखी है, 1920 में उसको लिखा गया, और लिखने वाले भी एक अंग्रेज व्यक्ति थे, उनका नाम था सर पैट्रिक गिडेस। 1920 में ये जीवनी प्रकाशित हुई। जगदीश चंद्र बसु का देहांत तो 1937 में हुआ है, कितना सम्मान है बड़ा देखिए कि व्यक्ति के जीते जी विदेशी व्यक्ति उस व्यक्ति की जीवनी लिखता है। ये पैट्रिक गिडेस ने इस पूरी घटना का वर्णन किया है, और वो क्या कहते हैं इस पूरी घटना के बारे में? जगदीश चंद्र बसु इनिशिएटेड अ न्यू फॉर्म ऑफ प्रोटेस्ट अगेंस्ट दिस शियर इनजस्टिस एंड रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। व्हाट वाज दैट न्यू फॉर्म ऑफ प्रोटेस्ट? नॉट टू एक्सेप्ट इवन अ पाई एज अ सैलरी। मुझे लगा कि ये है क्या, ये सत्याग्रह है, और ये केवल एक दिन, दो दिन, 10 दिन नहीं, 3। मैं ढूंढता रहा कि सत्याग्रह किसको कहते हैं, क्योंकि मुझे पता था कि गांधी जी का पहला सत्याग्रह 1917 में चंपारण में हुआ, नील खेती के विरोध में। तो मैंने देखा, ढूंढा कि परिभाषा क्या है सत्याग्रह की, तो ब्रिटानिका एनसाइक्लोपीडिया में मुझे परिभाषा मिली, व्याख्या मिली, व्हाट इज सत्याग्रह। उसमें ऐसे लिखा है, ब्रिटानिका एनसाइक्लोपीडिया डिस्क्राइब्स और राइट्स डेफिनेशन ऑफ सत्याग्रह लाइक दिस, अ डिटरमाइंड नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट और रेजिस्टेंस। मीन्स व्हाट सत्याग्रह, इस प्रकार की सत्याग्रह की व्याख्या है। तो मेरे मन में विचार आया कि जगदीश चंद्र बसु ने किया वो क्या था, मुझे उत्तर मिला सत्याग्रह था। लेकिन हमें कभी बताया गया नहीं, बताया गया।
और ऐसी कई बातें हैं जो विज्ञान के क्षेत्र में रहकर अंग्रेजों की जो एक प्रकार की हुकूमत थी, एक प्रकार का उनका एरोगेंस कहते हैं जिसको अंग्रेजी में हिजिमनी, इंटेलेक्चुअल हिजिमनी, बौद्धिक अपनी एक प्रकार की मगरूरी, एक दबाव, एक हुकूमत अपनी कि हम श्रेष्ठ है आप तो छोटे हैं, इसके विरोध में खड़े कौन हुए? अपने देश के वैज्ञानिक, और उन्होंने इस प्रकार का संघर्ष किया। स्वामी विवेकानंद जमशेदजी टाटा को मिले थे 1893 में जहाज में, जब योकोहामा से वैंकूवर उनकी यात्रा चली, वो उनकी पहली और अंतिम भेंट थी। इतिहास कहता है कि इट वॉज ए चांस मीटिंग, यानी संयोग था। 1898 यानी 5 साल के बाद 23 नवंबर को जमशेद जी टाटा विवेकानंद जी को पत्र लिखते हैं। ये पत्र आपको मिलेगा, टाटा के आर्काइव्स में मिलेगा, इंटरनेट पे केवल टाटा एंड विवेकानंद ऐसे करेंगे तो भी मिलेगा। जमशेद जी टाटा लिखते हैं, डियर स्वामी विवेकानंद, कैन यू रिकॉल मी एज योर फेलो ट्रेवलर व्हेन यू बोर्डेड अ शिप एट योकोहामा एंड वी डिड डिस्कस मेनी थिंग्स अबाउट द अपलिफ्टमेंट ऑफ अवर मदरलैंड। और उसमें वो लिखते हैं कि वी डिड डिस्कस अबाउट एस्टैब्लिशिंग टू इंस्टीट्यूट्स इन अवर कंट्री, वन फॉर नेचुरल साइंसेस, अनदर फॉर ह्यूमैनिस्टिक साइंसेस। 1908 में अपने देश का आज का सर्वश्रेष्ठ विज्ञान संस्थान खड़ा हुआ, उसका नाम है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस। 1902 में स्वामी विवेकानंद इस इहलोक को छोड़कर चले गए। 1904 में जमशेद जी टाटा का देहांत हुआ, उसके बाद भगिनी निवेदिता और दोराबजी टाटा, जमशेद जी के बड़े पुत्र, इन दोनों ने मिलकर लॉर्ड कर्जन के साथ लड़ाई करते हुए भारत की आज की सर्वश्रेष्ठ विज्ञान संस्था का निर्माण किया, उसका नाम है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस। अपने देश में विज्ञान हमें करना चाहिए, विदेशी शासन के कृपा के कारण नहीं। इसलिए महेंद्रलाल सरकार ने कहा कि आई वुड लाइक टू एस्टैब्लिश अ साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन दैट शुड बी आउटसाइड द कंट्रोल ऑफ कॉलोनियल रूल। इसलिए भारत के लोगों ने पैसे दिए। देखिए कितना समाज जागरूक था कि ये विज्ञान अंग्रेजों का हमें भी आना चाहिए, अंग्रेज हमें उसके लिए सहयोग नहीं देंगे, वो विज्ञान अपने बलबूते पर हम खड़ा करेंगे। इसलिए महेंद्रलाल सरकार भी आईएसएएस के निर्माण के समय लिख कर गए, आई वॉन्ट दिस इंस्टीट्यूशन टू बी फॉर नेटिव्स एंड दिस शुड बी प्योरली नेशनल, ऐसी कल्पना थी। तो आज अपने देश में दशोरा जी ने अपने देश की कुछ वर्तमान यानी 74 वर्ष की विज्ञान की बहुत अच्छी प्रगति को गिनाया। क्या क्या हमने किया, क्या हम कर सके, उसकी नींव अपने देश में अंग्रेजों के विरोध में जो संघर्ष चला, उस संघर्ष के दौरान उस नींव को रखा गया। त्यागपूर्वक परिश्रम करते हुए, यहां पर जो चित्र दिखाई दिए थे उसमें अंतिम चित्र था जिनके सिर पर टोपी है, वो है महाराष्ट्र के मुंबई के डॉक्टर शंकर आघारकर। उन्होंने पुणे में आज वो संस्था है आघारकर रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसको स्थापित करने के लिए उनकी पत्नी ने अपना जो मंगल सूत्र होता है, यानी कोई भी पतिव्रता जो अपने धारण करती है, उस मंगल सूत्र को गिरवी रखा कि अपने देश में विज्ञान की संस्था शुरू होनी चाहिए जिससे भारत के समाज का भला होगा। इस प्रकार से अपने देश में विज्ञान के क्षेत्र में भी संघर्ष की सतत यात्रा चली। लेकिन विचित्र बात यह है कि अपने देश में कभी इन बातों को अपने सामने लाया नहीं गया। विज्ञान भारती ने यह सोचा कि इस वर्ष हम इस पर ध्यान केंद्रित करेंगे कि स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए विज्ञान के क्षेत्र में किस प्रकार का संघर्ष हुआ, और उस समय जो बातें की गई वो आज भारत की विज्ञान की प्रगति के लिए एक नींव के पत्थर के समान कैसे साबित हुई है, इनको समझना हम सभी के लिए आवश्यक है। क्योंकि उस समय के जो वैज्ञानिक थे, जिन्होंने सब कुछ देकर अपने देश में आधुनिक विज्ञान का बीज यहां पर रोपित किया, उसको बढ़ाया अपनी बुद्धिमत्ता के प्रतिभा के कारण, उनका स्मरण हम सभी ने स्वतंत्रता योद्धा इस नाते ही करना चाहिए और उनके प्रति सदैव कृतज्ञ रहना चाहिए। और उनके मन में स्वतंत्र भारत का जो सुंदर चित्र था
उसको बनाने का प्रयास करना चाहिए। वो चित्र अगर छोटे शब्दों में क्या था, तो जगदीश चंद्र बसु बार बार कहते थे, अनलेस वी डू साइंटिफिक रिसर्च इन अवर कंट्री वी वोंट बी एबल टू जनरेट नॉलेज इन दिस मॉडर्न वर्ल्ड, सो वी वॉन्ट टू ब्रिंग बैक द डेज ऑफ नालंदा, ऐसा वो कहते थे, बिकॉज इन दोज डेज अवर एंसेस्टर्स यूज टू जनरेट नॉलेज। और इसी बात को डॉक्टर अब्दुल कलाम जी कहकर गए। 1998 में अब्दुल कलाम जी ने एक पुस्तक लिखा, विजन 2020। 2020 में भारत कैसे होना चाहिए, एक विकसित देश होना चाहिए। 2006 में पुणे के एक विश्वविद्यालय के दीक्षांत कार्यक्रम में अब्दुल कलाम जी का वो भाषण सुनने का अवसर मुझे मिला, जिसमें उन्होंने छात्रों को बताया कि अपना देश विकसित होगा यानी क्या होगा। तो उन्होंने कहा था एक सुंदर वाक्य, लेट अस ब्रिंग बैक द डेज ऑफ नालंदा, ऐसा उन्होंने कहा था। यानी जगदीश चंद्र बसु का जो चित्र उनके मन में था, जगदीश चंद्र बसु के, वही चित्र को साकार करने के लिए अब्दुल कलाम प्रयास कर रहे थे। 2020 तो टल गया, 2022 में हम आ गए, हम उस चित्र को पूरा कर नहीं सके हैं। लेकिन जैसे अपने माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि इस वर्ष से अपने देश का अमृत काल शुरू हो रहा है, 75 वर्ष मना रहे स्वतंत्रता के, जब 125 वर्ष मनाएंगे हम सब मिलकर, तब इन 25 वर्षों में हमें क्या करना है, तो भारत के खोए हुए गौरव को वापिस प्राप्त करना है, और इस दिशा में हम सबको मिलकर चलना, ये हमारी आगे की दिशा रहेगी। मुझे लगता है कि यही बात अगर हम मन में लेकर अपने जीवन की दिशा निश्चित करेंगे, तो हम सभी की ओर से अपने देश के स्वतंत्रता योद्धाओं को सच्ची श्रद्धांजलि होगी। नमस्ते। India's culture is among the world's oldest. Many sources describe it as Sarvprathama Sanskriti Vishwavara, meaning the first and the supreme culture in the world. Sir mentioned that British used black magic developed using modern science. I believe we need to draw a line between westernization and modernization. So always remember your roots. They are the foundation of your life and the wings to your future. आइए मिलकर एक संकल्प लेते हैं कि हम सब मिलकर सुंदर भारत के सपने को जरूर सच करेंगे और हम अखंड भारत की विशेषता को मिटने नहीं देंगे। यह हमारा सौभाग्य है कि आज हमें इतनी महान हस्ती का सानिध्य प्राप्त हुआ। इस मौके का पूर्ण रूप से सदुपयोग करते हुए अब मैं श्रोताओं से अनुरोध करती हूँ कि यदि उनके मन में कोई जिज्ञासाएं एवं शंकाएं हैं, तो वे श्री जयंत सहस्त्रबुद्धे सर के समक्ष रखें। I now request President Sir to present our venerated keynote speaker with a shawl and memento as an expression of our love, affection, gratitude, and inexplicable bond we have forged with him.
to champion the cause of Bharatiya heritage with a harmonious synthesis of physical and spiritual sciences which nourish each other and flourish together. The next honorable speaker is Dr. Meghendra Sharma. Sir, you hardly need any introduction. You have made us all proud of your achievements and numerous capacities in the terms of serving our society. Sir, I respectfully request you that you take the platform and address the audience. परम सद्धे कुलाधिपति मोदी जी, माननीय दसोरसा प्रेसिडेंट मोदी यूनिवर्सिटी, हमारे आदर्श विज्ञान भारती के राष्ट्रीय संगठन मंत्री परम सद्धे जयंत जी सहस्रबुद्धि साहब, फैकल्टीज, स्टूडेंट्स, जैसा कि दसोरा साहब जी उन्होंने पूरा डिटेल किया वैदिक युग को भी, और मैं समझता हूँ कि प्री एरा ऑफ फ्रीडम मूवमेंट ये सारा डिस्कशन हुआ, इस पूरी कड़ी में अब ये जो दौर चला है निश्चित रूप से हमें उन अनसंग हीरोज को रीलर्न करने की जरूरत है, हमारे पास्ट को रिविजिट करने की जरूरत है। इसी को लेकर के विज्ञान भारती आज़ादी का अमृत महोत्सव हमारी उन स्वतंत्रता के उन अनसंग हीरोज को लेकर के काम कर रहा है, जिसमें ये देखा जाता था कि गोखले, या हम देखें भगत सिंह, या हम देखें सुभाष चंद्र बोस, इनका आज़ादी में रोल था, वैसे ही हमारे स्वतंत्रता के आंदोलन में हमारे वैज्ञानिकों का भी उतना ही महत्वपूर्ण योगदान रहा। ये बहुत पूरा एक फ्रीडम मूवमेंट से पहले का जो एरा माननीय जयंत जी ने बताया, उसमें निश्चित रूप से कई ऐसे प्रसंग हैं जिन पे हमें गर्व करने की जरूरत है। एक दो प्रसंग जैसे भाई साहब ने बताया, उसमें राधानाथ सिकदर का नाम, कोई स्टूडेंट जानता है राधानाथ सिकदर कौन थे, एक क्वेश्चन आता है। हम अब इस दौर में पढ़ रहे हैं, हमें खुद को गर्व हो रहा है कि जो हाई पीक था माउंटेन का, जिसको 15 माना जाता था हाई पीक ऑफ माउंटेन, उसको बाद में जब मेजर किया गया तो उसमें राधानाथ सिकदर का ही रोल था, स्फेरिकल ट्रिग्नोमेट्री के स्पेशलिस्ट थे, और उसका श्रेय जब गया तो बाद में नाम माउंट एवरेस्ट पड़ा, वो किसी अंग्रेज वैज्ञानिक के कारण। ये क्या था, ये इस रिप्रेशन और डिस्क्रिमिनेशन का पूरा एक जीवंत उदाहरण था। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आते हैं कि सर रोनाल्ड रॉस जानते हो, सभी नाम सुना होगा, 1902 में मलेरिया पैरासाइट की खोज की, लेकिन उस पूरी उनकी जितना भी डेटा था, जितना भी उनकी थीसिस थी, उसका पूरा किरदार निभाया था राधा मोहन किशोरी महंत बंदोपाध्याय जी ने। अब किशोरी महंत बंदोपाध्याय जी को कितने लोग जानते हैं, लेकिन कहीं भी उनको जब 1904 में जब उनको नोबेल प्राइज मिला तो कहीं उनका डॉक्यूमेंट्स में नाम तक नहीं था। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, विज्ञान भारती जैसा नाम से विदित है, ये स्वदेशी विज्ञान को लेकर के एक आंदोलन था, और ये आंदोलन धीरे धीरे हमारे जितने भी लैंग्वेज हर्डल थे, या जिनके कारण एक रिमोट का व्यक्ति अपनी साइंस या इनोवेशंस को नहीं ला सकता था, ऐसे बहुत सारी गतिविधियों को लेकर के न केवल देश में अपितु पूरे वर्ल्ड में गल्फ कंट्रीज में एक वर्ल्ड वाइड ऑर्गेनाइजेशन बन चुका है। और हमारी बहुत सारी एक्टिविटीज ऐसी हैं, अभी हम इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल यानी विज्ञान को उत्सव के रूप में मना रहे हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमने, चाहे आर्टिजन्स हों, एकेडमी हो, इंडस्ट्री हो, या हमारे इवन ब्लेज के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनको भी नॉमिनेट करके वहां तक पहुंचाते हैं। विज्ञान भारती एक ब्रिजिंग का काम कर रही है सारे इंस्टीट्यूशंस में, सारे R&D इंस्टीट्यूशंस को जोड़ने का काम कर रही है, हमारी गवर्नमेंट की स्कीम्स को, जो स्टूडेंट में स्टार्टअप्स की बात करते हैं या इनोवेशंस की बात करते हैं, इवन अटल इनोवेशन मिशन से लेकर अटल टिंकरिंग लैब तक भी हमारा एक्सपर्ट्स
कैसे किसी भी माध्यम से इंक्यूबेशन सेंटर्स के माध्यम से आपसे जोड़ने का प्रयास कर रहा है। विज्ञान भारती एक आंदोलन है, इसमें आप जुड़िए। हम वाकई में आपको अपने पास्ट का विजिट करवाना चाहते हैं। हमारा एक मैंडेट है एंशियंट साइंस कॉन्फ्लुएंस विद मॉडर्न साइंस, ये हमारा बेसिक फंडा है और हम निश्चित रूप से इसको प्राप्त करेंगे और हम इस देश को वापस, जैसा कि माननीय जैन जी ने कहा कि विश्व गुरु की तरफ दिशा में हमारा ये कदम है कि हम जो 3 decades की बात कर रहे हैं कि अंग्रेजों ने पूछा था कि 3 decades में हमारे कैसे साइंटिस्टों ने अपना योगदान दिया, कॉन्ट्रीब्यूशन दिया, निश्चित रूप से आने वाले टाइम में जो ब्रेन ड्रेन की बात हो रही थी अब वो नहीं हो रही है, बल्कि हमारे यहाँ एक माहौल पैदा हुआ है और निश्चित रूप से इसमें हमारा यूथ बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा। और हमारे साथ जुड़ें, हमारे शोल्डर से शोल्डर मिला करके चलें, इसी के लक्ष्य के साथ में आप लोगों ने हमें बुलाया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद, थैंक यू। After this conversation about India's rich history of science, some of the ideas of quantum physics made much more sense. Thank you so much, sir, for enlightening us with your words. I would now request Dr. Rajiv Mathur, sir, Director, Modi University, to felicitate the guest with memento as a token of our gratitude. We have with us Dr. P.C. Pancharya, sir, Director, CEERI Pilani. He holds the position of Professor in the Academy of Scientific and Innovative Research and has been associated with research and development activities in the field of intelligent measurement systems. He is an active member of Vigyan Bharati, Instrument Society of India, and Indian Dairy Engineers. Sir, I humbly request you to come on stage and address the audience. Your presence will make a significant difference to the young brains in this auditorium. Modi University, Science and Technology ke Chairman, Sri Modi ji, प्रोफेसर दसौरा, वाइस चांसलर, मोदी यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, यहाँ के डायरेक्टर प्रोफेसर माथुर, परम श्रद्धेय जैन शास्त्रबुद्धे जी, ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी विज्ञान भारती, आदरणीय श्री मगंद शर्मा जी, सेक्रेटरी विज्ञान भारती राजस्थान, सभी विद्यार्थीगण और शिक्षकगण, आप सभी को सादर नमस्कार। मेरे पहले श्री जैन शास्त्रबुद्धे जी, उनके व्याख्यान के बाद मेरा व्याख्यान ऐसा लगता है जैसे सूरज को दीपक दिखाना जैसा है। मैं CSIR सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट पिलानी को रिप्रेजेंट कर रहा हूं और यह नाम मुझे लगता है आप सभी को, आप इससे काफी परिचित हैं, हमारा कई वर्षों से नाता रहा है। यहाँ से 120-130 किलोमीटर दूर पिलानी में स्थित है। मैं पिछले लगभग 30 वर्ष से इस संस्थान में वैज्ञानिक तौर पर कार्य कर रहा हूँ। अभी मुझे इसका दायित्व मिला है।
जब 1993 में जब मैं एक वैज्ञानिक के तौर पे इस संस्थान में आया था तो हर एक बार यही क्वेश्चन होता था कि एक इलेक्ट्रॉनिक्स एक एडवांस फील्ड का संस्थान पिलानी में क्यों। तो जब आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, इस वर्ष से अमृतकाल शुरू होगा, तो हमें अगले 2047 तक अगले 25 साल का हमें एक प्लान बनाना है कि हम आगे 25 साल क्या करने वाले ताकि हमारा देश समृद्ध एक शक्तिशाली और आत्मनिर्भर देश बने विज्ञान और तकनीकी क्षेत्र में भी। तो जब यह समय एक वो समय है जब हम पीछे मुड़ के देखें कि हमने किया क्या था, क्या सही करना था और क्या करेक्शन करना है और क्या आगे का नया करना है। तो मैंने सोचा क्यों ना हमारा जो इतिहास है संस्थान का कि वो कैसे बना और कैसे कैसे उन्होंने प्रगति की, क्या क्या हमारे वैज्ञानिक थे, उनका विजन था। आप देखेंगे आज 70 वर्ष हो गए, जो संस्थान का विजन है वो आज ही कंटिन्यू चलता आ रहा है। सीएसआईआर की स्थापना 1942 में आजादी से पहले स्वाधीनता से पहले हुई थी और ये इलेक्ट्रॉनिक्स की जो लैब सीएसआईआर की है पिलानी में उनका 1953 में हुआ था। जब हम स्वाधीन हुए तो सबसे मुख्य जो एक चैलेंज था वो ये था कि देश को आत्मनिर्भर विज्ञान और तकनीक में, इसके साथ साथ सभी क्षेत्रों में करना चाहिए लेकिन विज्ञान और तकनीक के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स की बहुत बड़ी आवश्यकता है। उस समय इलेक्ट्रॉनिक्स नाम कोई नहीं जानता था, रेडियो इंजीनियरिंग के नाम से ये इलेक्ट्रॉनिक्स को जानते थे। तो ये एक सुझाव था जो सीएसआईआर के फाउंडर डॉक्टर भटनागर का, होमी जहांगीर बाबा को और विक्रम साराभाई को, तो उन्होंने उस वक्त के प्रधानमंत्री जी नेहरू जी से बात किया कि हमें एक ऐसा संस्थान चाहिए जो रेडियो इंजीनियरिंग में काम करे और नई नई तकनीक विकसित करें, टेक्निकल नो हाउ जनरेट करें ताकि इस क्षेत्र में इंडस्ट्री को डेवलप किया जा सके। तो नेहरू जी ने अपने जितने भी मित्र हैं, व्यावसायिक मित्र, उनके साथ एक मीटिंग किया था जिसमें बिरला जी भी उसमें थे, लेकिन रेडियो इंजीनियरिंग एक सब्जेक्ट था तो उन्होंने सभी जितने औद्योगिक मित्रों उनको बोला कि आप एक एक संस्थान का एक योगदान आप दीजिए। तो बिरला जी जब उन्होंने अपने उस समय पिलानी में एक कॉलेज होता था तो उन्होंने अपने प्रिंसिपल को फ़ोन किया कि हम एक संस्थान भारत सरकार के लिए बना रहे हैं तो किस क्षेत्र का होना चाहिए वो आप बताओ, क्योंकि जो उनके प्रिंसिपल थे वो वर्ल्ड वॉर टू में एक टेक्नीशियन थे जो वाकी टाकी ठीक करते थे, तो उन्होंने बोला इलेक्ट्रॉनिक्स का होना चाहिए। तो एक इलेक्ट्रॉनिक्स का उन्होंने बोला इलेक्ट्रॉनिक्स का, तो उन्होंने 21 लाख रुपये और ज़मीन भारत सरकार को देने को तैयार हो गए। तो जब इलेक्ट्रॉनिक कमेटी बनी थी जिसमें विक्रम साराभाई और होमी जहांगीर भाभा और भटनागर सब थे, तो ये प्रपोजल उनके पास गया कि पिलानी में, तो पिलानी में धूल उड़ती है, इलेक्ट्रॉनिक्स कैसे बनेगी वहाँ पे। तो बोले भाई 21 लाख रुपए, क्योंकि देश में पैसा नहीं है और वो 21 लाख रुपये दे रहे हैं और ज़मीन दे रहे हैं तो वहाँ पिलानी में ही बनेगा। तो उन्होंने 40 मैन पावर
1.5 लाख रुपए साल का खर्चा करके संस्थान की मंजूरी दी, बड़ी मुश्किल से, क्योंकि इसके लिए लोग तैयार नहीं थे, वैज्ञानिक लोग तैयार नहीं थे कि वहाँ होना चाहिए, लेकिन क्योंकि पैसा नहीं था तो पिलानी में ये शुरू हो गया। तो शुरू के जो 25 साल जो थे, उस 25 साल में 40 वैज्ञानिकों ने लगभग 50 टेक्निकल नोहाउ डेवलप किए थे, जिसमें ब्लैक एंड वाइट टीवी, कलर टीवी, आप देखेंगे कि इलेक्ट्रिक डीजल लोकोमोटिव्स, बहुत सारे जो उपकरण थे उस समय देश को चाहिए वो विकसित किए गए थे। और जो इंडिया के जो सैटेलाइट्स थे इनसेट सीरीज के, उस सभी सैटेलाइट्स में जो सर्किट्स बनते थे केवल पिलानी में बनते थे। जब 80s का दौर आया, जब ट्रांजिस्टर डेवलप हो गया, तो ये चैलेंज था कि अब ट्रांजिस्टर देश में कैसे बनाएं, उसका नोहाउ कैसे जनरेट करें। तो UNDP की मदद से सेमीकंडक्टर लैब की स्थापना की गई, और पिछले 4 दशक से हम सेमीकंडक्टर में काम करते हैं। आज आपने सुना होगा इसी वर्ष भारत सरकार ने 6,000 करोड़ सेमीकंडक्टर के लिए आवंटित किए हैं, उसकी इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए। जब इंडस्ट्री, क्योंकि ये जरूरत है देश के एक समग्र विकास के लिए, उन्नति के लिए, उस सेमीकंडक्टर, आपने देखा कि आज हर जो जितनी कारें हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक से सामान है, उनकी डिलीवरी बहुत लंबी हो गई। तो आपको देश को बनाने के लिए ये चाहिए। लेकिन इंडस्ट्री जब भी डेवलप होती है तो एक मैन पावर है, वो मैन पावर उतना ही जरूरी होता है, और वो मैन पावर आता है तकनीकी संस्थान से। आप में से कल कोई सेमीकंडक्टर साइंटिस्ट बनेगा तो उसके लिए रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो आपको तैयार करे उस इंडस्ट्री के लिए। तो हमारा संस्थान का, हमने सिल्प करके एक प्रोग्राम शुरू किया है, हाई एंड सेमीकंडक्टर स्किल्स, जिसमें हमारा सबसे पहले हमारी यहाँ की छात्राएं हैं, उन्होंने इसका लाभ लिया। और मैं चाहूँगा कि जितना मैक्सिमम हो सके आप पिलानी आइए और सेमीकंडक्टर, क्योंकि अगला भविष्य यही है। आपने मूर्स का लॉ का नाम सुना होगा कि हर 2 साल में सेमीकंडक्टर की, जो सिलिकन पे जो सेमीकंडक्टर है उसका डेंसिटी डबल होने वाली है, और अब ये एंड पॉइंट आ गया उसका, 2025 तक सिलिकन है वो सैचुरेट हो गया। तो ये फील्ड एक नया फील्ड होगा, नया सेमीकंडक्टर होगा। तो यदि आज आप पढ़ेंगे तो कल उस नए फील्ड में हम महारत होंगे, हम दुनिया के बराबर होंगे। और ये शुरू आपकी जैसी संस्थाओं से ही हो सकता है। तो इस आज़ादी के अमृत महोत्सव के इस प्रोग्राम में मेरा यही उद्देश्य था कि जो रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो संस्थाएं भारत में विभिन्न क्षेत्रों में काम की जाती है, उनका भी हम इतिहास देखें कि जो आज है उनके किन किन वैज्ञानिकों ने उनका योगदान दिया, उनको भी याद करने का टाइम है। इस संस्थान के एडमिनिस्ट्रेशन को बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में आने का एक निमंत्रण दिया और मौका दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। Do not be led by others. Awaken your own mind and decide for yourself. Create your own path. Thank you, sir, for your inspiring words. I would now request Dr. Rajiv Mathur, sir, Director of Modi University, to felicitate the guest as with memento as a token of our gratitude.
I would like to restate my words again. Always remember your roots. They are the foundation of your life and the wings to your future. Always stay true to our roots. Let us reestablish Sarvprathma Sanskriti Vishwavara. I now request Dr. Rajiv Mathur, sir, Director Modi University, to deliver the vote of thanks. Honorable Chairman Shri R.P. Modi, sir, Jain, sir, President Dashura, sir, Maghendra ji, Pilani se pazhare hue, hamare sir, faculty members, and dear friends. Generally, Thanksgiving is just a formality. Lekin, aaj, jab main Jain ji se baat kar raha tha, और उनका जो शेड्यूल मैंने सुना उसके बाद में आई एम रियली शॉक टू हियर, कल वहाँ जाना है, परसों वहाँ जाना है, फिर दो दिन वहाँ जाना है, उसके बाद वहाँ जाना है. इतने टाइट शेड्यूल में सर ने जो ये आज का दिन निकाला है, क्योंकि हम एयरपोर्ट से 125 किलोमीटर दूर हैं, फिर भी सर इज़ काइंड एनफ कि सर ने समय निकाला और सर यहाँ पर आए और आज हमें ये एक लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी मिली सर को सुनने की. मैं इसको लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हमारे जो नॉन हीरोज़ हैं उनके बारे में तो हमारा रिपीटेशन कई बार हो चुका है, लेकिन आज चाहे जैन जी हैं, चाहे महेंद्र जी हैं, उन्होंने जो नाम हमें बताए हैं वो सारे नाम मैंने नोट किए हैं और उनके बारे में अब हमें ढूंढना है, क्योंकि जो अनसंग हीरोज़ हैं जिन्होंने हमारे लिए इतना कुछ किया है, एटलीस्ट हम उनके बारे में जाने तो सही. सो आई थिंक आप सब ने भी अपने दिमाग में वो नाम नोट किए हैं और आप सब भी आज जब वापस अपना नेट ऑन करेंगे तो यू विल बी गोइंग थ्रू ऑल ऑफ देम. और आज़ादी के अमृत महोत्सव पे ये एक बहुत बड़ी श्रद्धांजलि होगी कि हम उन सब के बारे में बात करें, उन सब के बारे में और अधिक जानें. आई रियली थैंक यू सर ऑन बिहाफ ऑफ द मैनेजमेंट, प्रेजिडेंट सर, फैकल्टी मेम्बर्स एंड स्टूडेंट्स कि आप तीनों ने अपने टाइट शेड्यूल से समय निकाला और यहाँ पधारे, लेकिन आपका आना हमारे बच्चों के लिए एक बहुत बड़ा लर्निंग एक्सपीरियंस रहा. आई थैंक यू सो मच. आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट एवरीवन टू स्टैंड अप फॉर द नेशनल एंथम. जय गाने जाती जन गण मंगल नायक जय हे.